Good afternoon, everyone. I, Apurva Sachdev, Deputy Manager Finance, would like to extend a warm and cordial welcome to you all to today's session on capacity building and knowledge sharing organized by CL Finance Department. This workshop is being organized as a part of 3-day capacity building and knowledge sharing program to be held in the month of July. This program is currently being telecast live across all subsidiaries of CIAL. Today we are privileged to have with us our Chief Guest, Shri B.K. Tripathi Sir, Chief Vigilance Officer, Coal India Limited, Sunil Kumar Mehta Sir, Executive Director Finance, CIL. Our guest speaker for today's session, Shri Vikas Banka Sir, all seniors and colleagues, and all those who are connected with us through webcast. It is my honor to welcome you all to today's event. It is said that happiness held is a seed, while happiness shared is the flower. So may I request Jayanta Mukhopadhyay sir, GM Finance CIL, to welcome our chief guest, Shri B.K. Tripathi sir, CVO CIL, with shawl, sheafal, and a bouquet of flowers. Yeah, okay. May I first request our chief guest, CVO sir, Mehta sir and CA Vikas Banka sir to please come on the dais and have a seat. Sir. May I request everyone to please give a huge round of applause for our chief guest, guest speaker, and CV Mehta sir. May I request now GM Finance sir, Shri Jayanta Mukhopadhyay sir, to welcome our chief guest with shawl, sheafal, and a bouquet of flowers. Thank you, sir. May I request Shri Ashutosh Kumar sir, Chief Manager Finance, CIL, to welcome the guest speaker, CA Vikas Banka sir, with shawl, sheafal, and a bouquet of flowers. Thank you, sir. May I also request Shri Sanjay Kumar, sir, Chief Manager Finance, CIL, to welcome our second speaker for the day, Shri Sunil Kumar Mehta, sir, ED Finance, CIL, to welcome, sir, with a bouquet of flowers, shawl, and sheafal. Thank you, sir. We welcome you all to Coal India, sir. It is said nothing we can do can change the past, but everything we do changes our future. In the journey towards new learning, I would like to invite Shri Jayanta Mukhopadhyay, sir, GM Finance, to deliver the welcome address. Good afternoon, everyone. I, Jayanta Mukhopadhyay, GM Finance, Coal India, welcome you all to the marathon training on capacity building, wherein topics are maximization of wealth and GST of coal. It is my great privilege to introduce our chief guest, Sri B.K. Tripathi, CIL, who has graciously accepted our invitation to join us today. We are honored to have you, sir, with us today
to share your insights and experiences with all of us. Today, we will be discussing maximization of wealth and GST on coal, and I am confident that keynote speaker will provide valuable insights and perspectives on these important topics. On behalf of Finance Fraternity, I would like to welcome CVO CIL, CA Bikash Banka, CA Sunil Kumar Mehta, and thank them for taking time from their busy schedule to be with us today. I am sure that this interaction with our speakers will be a valuable learning experience for all of us. We are also welcoming wholeheartedly all the respective DF of the subsidiaries and my colleagues of the finance fraternity and all other participants connected through the web link today. With that, I invited CVO sir to come forward and address your speech on these esteemed gatherings. Let's have a big round of applause for our CVO CIL. पूरे विश्व में भारत के विकास की चर्चा हो रही है। पूरे भारत में कोल इंडिया के विकास की चर्चा हो रही है और आज हम लोग लकी हैं कि मेरे साथ विकास है, विकास कुमार बांका जी सीए और गेस्ट स्पीकर आज के मास्टरमाइंड सुनील कुमार मेहता जी, ईडी फाइनेंस सीआईएल, आज के ओबी स्पीकर है। ये बहुत खुशी होती है जब हमारा अपना ही कोई हेड, फाइनेंस का हेड, फाइनेंस का ईडी, फाइनेंस का डीएफ हमको पढ़ाएं, हमको बताएं, हमको गाइड करें। तो आज मेहता साहब अपना जब लेक्चर देंगे तो हम लोग उन लेक्चर से सभी लोग लाभान्वित होंगे। जीएम, ईडीज, ऑल एफडीज, जीएम और सब्सिडी से कनेक्टेड मेरे कोल इंडियन एफडीज, डीएफ्स और मेरे प्राउड एंड विजिलेंट कोल इंडियन, लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं सबसे पहले हर एक कोल इंडियन को बधाई देना चाहता हूँ कि लगातार दूसरे साल कोल इंडिया मोर देन 10% कोल में प्रोडक्शन का अचीव किया है। लास्ट 16-17 साल से हम लोगों को टारगेट दिया जा रहा था और कोल इंडिया उस टारगेट को पूरा नहीं कर पा रहा था। 16 साल के बाद जो टारगेट दिया गया, टारगेट हमेशा बढ़ा के दिया जाता है, हमेशा यही लगता है कि वो तो इम्पॉसिबल है, हो नहीं सकता है, लेकिन लास्ट ईयर का 2022-23 का 16 साल के बाद हमारा हर कोल इंडियन, चाहे माइन का हो चाहे जहाँ से भी हो, सब लोगों ने खूब मेहनत किया, आईटी का यूज किया, डिसीजन लिया, बोल्ड डिसीजन लिया, तब जाकर के हम लोग 2023 में मोर देन 10% का ग्रोथ के साथ अपना टारगेट का अचीव किए। वो 16 साल के बाद का अचीवमेंट था। अब जो ग्रोथ हम ऑलरेडी स्ट्रेच करके हम अचीव कर चुके हैं, उस पर भी 10% और ऐड करके इस साल हम लोग अचीव किए, ये बिकॉज ऑफ योर, आपका मेहनत के चलते, आपके डिवोशन के चलते हुआ है। एक और हमने थोड़ा हिस्ट्री में देखा इसका, कोल इंडिया का 2021 में अर्निंग था अराउंड 12,000 करोड़, 22 के एंड में अर्निंग हो गया 17,000 करोड़, 23 के एंड में 27,000 करोड़, इस साल हम लोगों ने 37,000 करोड़ पार कर गए हैं। यानी ये समझिए जो 2021 में हमारा टोटल अर्निंग था उतना हम एडिशनल जंप कर रहे हैं।
आज मैंने विकास की जो बात की है, इस तरह से हमारा कोल इंडिया विकास कर रहा है। जब ईयर 2023-24 पूरा हुआ, 31 मार्च के अगले दिन 1 अप्रैल को पीएमओ से एकमात्र ट्वीट होता है। पीएमओ में एन नंबर ऑफ मंत्रालय है, लेकिन 1 अप्रैल का ऑनरेबल पीएम ने एकमात्र ट्वीट किया था, वो कोल मंत्रालय का ट्वीट था। कोल मंत्रालय में कोल और लिग्नाइट दोनों मिलाकर के 1,000 मिलियन मैट्रिक टन हम लोग इस साल पार किए थे, उसके लिए ऑनरेबल पीएम ने एकमात्र डिपार्टमेंट का जो उन्हें शाबाशी दिया था वो कोल मंत्रालय को दिया था। वो ट्वीट था आपका अचीवमेंट का। जब सेक्रेटरी कोल थे, हमने ये बात बताया तो उन्होंने भी काफ़ी खुशी जाहिर की कि हमारा कोल इंडिया इतना अच्छा काम कर रहा है। आपको आश्चर्य होगा, 23-24 में कोल इंडिया ने 1,00,000 करोड़ का जेम के थ्रू टेंडर किया है, वो अपने आप में अचीवमेंट है। और हम लोगों को स्टार परफॉर्मेंस से नवाजा गया था, कोल इंडिया को कंपनी को स्टार परफॉर्मर की तरह से नवाजा गया था। विजिलेंस डिपार्टमेंट इस साल विजिलेंस अवेयरनेस वीक में दो बड़ा अचीवमेंट किया था। एक तो हम लोग जो कारगिल के समय में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे जनरल बीपी मलिक साहब, उनको हम लोग बुलाए थे। जो आदमी पाकिस्तान को, इंडिया पाकिस्तान के वार जो हुआ था, उन्होंने इंडिया को लीड किया था और पाकिस्तान को जो धोखे से हमारे ऊपर अटैक कर दिया था उसको धूल चटाया था, वो आदमी जो विनर है वो आकर के जो आपको एड्रेस कर रहा है, आपके बारे में बता रहा है, तो ऑब्वियस है कि हमको लगता है कि हाँ, उन्होंने बताया कि आपका जो सर्विसेज है वो बहुत अच्छा है, बहुत ही यूनिक है। उन्होंने आर्मी से कंपेयर किया था, उन्होंने कोविड के पीरियड से, आप इमेजिन कीजिए, जब कोविड का पीरियड था पूरे विश्व में विपत्ति आई हुई थी, आदमी से आदमी डर रहा था, हर आदमी घर में दुबका हुआ था और अकेले था, यानी सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि फादर का डेड बॉडी पड़ा हुआ है और बेटा लेने से मना कर रहा है। ऐसे परिस्थिति में जरा इमेजिन कीजिए कि पूरे हिंदुस्तान के किसी भी कोने का, किसी भी गली का एक भी स्ट्रीट लाइट ऑफ हुआ, एक भी लिफ्ट बंद हुआ, कहीं भी कोई बिजली का, इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम आया, यानी उस विपत्ति काल में भी हमारा हर कोल इंडियन अपने घर से निकला, अपनी जान की परवाह नहीं किया, अपने फैमिली का जान का परवाह नहीं किया और जाकर के कोल प्रोडक्शन किया, उसने कोल ट्रांसपोर्ट कराया, पावर में सेक्टर पावर के पास पहुंचाया, पावर जनरेट हुआ, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हुआ, ताकि उस विपत्ति काल में भी हमारे देश के ऊपर कोई आंच ना आने पाए। मतलब मानता हूं कि आर्मी का जो ड्यूटी है, नेचर ऑफ वर्क है उनकी जो है वो टफ है, लेकिन हमारे कोल इंडियन की भी ड्यूटी जो है वो भी आसान नहीं है, काफ़ी डिफिकल्ट काम आप करते हैं। एक और देखिए, आपका कंट्रीब्यूशन क्या है राष्ट्र के निर्माण में। यदि आज से 5 साल 10 साल पहले कोई बोला कि हम हर घर में बिजली पहुंचाएंगे, चाहे हर जगह हम ऐसा काम करेंगे, ये डेवलप करेंगे, तो ज़रूर हमारे कोल इंडिया पर भरोसा किया है। क्योंकि कहीं भी चले जाइए, एक ब्रिक हो, स्टील हो, सीमेंट हो, कोई भी स्ट्रक्चर यदि बन रहा है, तो चाहे हमारा जो शर्ट है या लाइट है, कुछ भी है, तो कोयला जाता है, पावर बनता है, इलेक्ट्रिसिटी चलता है, बनता है, और पावर जनरेट मशीन चलता है, तभी ये सब काम होता है। बिना कोयला का न ब्रिक बन सकता है, न स्टील बन सकता है, न सीमेंट बन सकता है। यानी राष्ट्र का यदि डेवलपमेंट हो रहा है तो हर पग पग में कोल इंडिया का कंट्रीब्यूशन है, मीन्स हमारा जो रोल है बहुत इंपॉर्टेंट है। सीबीसी हमको बता रहे थे कि आपका कोल इंडिया तो बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन कर रहा है नेशनल डेवलपमेंट में, राष्ट्र के निर्माण में। तो उन्होंने बताया, सर हम लोग लाइट बिजली देते हैं,
तो यदि राष्ट्र का निर्माण है तो उसमें हम एक दीपक हैं उसके पथ पर। तो बोले नहीं, जिस तरह से आपका कंट्रीब्यूशन है राष्ट्र के निर्माण में, वैसे यदि राष्ट्र के डेवलपमेंट को आप एक स्ट्रक्चर मानते हैं तो उस स्ट्रक्चर के आप नींव हैं, नींव फाउंडेशन है, इस तरह का कंट्रीब्यूशन है आपका। जब इस तरह के लोग आपके बारे में इस तरह से बात करते हैं तो अलग तरह का फीलिंग आती है। मैंने भी थोड़ा सोचा कि हम लोग इस डायरेक्शन को भी सोचे नहीं थे कि हम इस तरह का कंट्रीब्यूशन करते हैं। यानी हमारा जो एक माइनर जनरल मजदूर यदि कहीं माइन में काम कर रहा है तो उसका सीधा कनेक्शन राष्ट्र के निर्माण से है। ये सब हो रहा है बिकॉज ऑफ यू। अब आए फाइनेंस डिपार्टमेंट में। अभी मैं बांका साहब से पूछा कि फाइनेंस का रोल क्या होता है, तो साहब ने हमको अच्छा डिफिनेशन दे दिया कि जैसे बॉडी में ब्लड होता है, ब्लड नहीं तो कुछ नहीं, वैसे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी कंपनी में यदि फाइनेंस डिपार्टमेंट नहीं है तो फिर वो कंपनी नहीं है। फाइनेंस के ही हेल्थ अच्छा है यदि तो कंपनी का डेवलपमेंट दिखाई देता है। फाइनेंस डिपार्टमेंट किसी भी कंपनी का बैकबोन होता है। हमारे पास पैसा है, उसको अच्छा से मैनेज करेंगे तो हम अच्छे रास्ते पर जा सकते हैं। हमारे फाइनेंस मैनेजर, फाइनेंस ऑफिसर, फाइनेंस के जो लोग हैं वो हमको डायरेक्शन देते हैं कि पैसे कहाँ खर्चा करना है, चाहे कहाँ जाना है, कैसे जाना है, कौन सा प्रोजेक्ट वायबल है, कौन सा प्रोजेक्ट करना है, कौन सा नहीं है, वो स्टार्टिंग में डे वन में बता देते हैं। वो हमको बताते हैं कहीं इस रास्ते से जाएंगे तो हम लोग जाएंगे उसमें आगे। इथिकल प्रैक्टिस है कि नहीं, मतलब हमारा जो भी एक्सपेंडिचर करने जा रहे हैं हम जेन्युइन पर्सपेक्टिव जा रहे हैं, इथिकल डिसीजन हो रहा है कि नहीं, ये भी वॉच कर रहे हैं। मैं तो शुरू शुरू में लगता था कि मोटा मोटी विजिलेंस ऑफिसर हर कोने में हमारा बैठा हुआ है, वो एज ए फाइनेंस ऑफिसर जो है वो विजिलेंस ऑफिसर है हमारा। यानी वो हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल निभाते हैं। मैं बोल रहा हूँ कि हमारा हर फाइनेंस ऑफिसर एक दीपक है। यानी हर जगह जाकर दिखाता है वो कि लाइट क्या है, प्रकाश क्या है। वो हमारा गाइड है, वो हमारा सारथी है। एग्जीक्यूटिव, पीडी शर्मा साहब हैं, एग्जीक्यूटिव को हमेशा मैं अर्जुन मानता हूँ। मैंने कहीं पढ़ा था कि युद्ध तो अर्जुन लड़ेगा, काम तो अर्जुन ही, युद्ध तो अर्जुन लड़ेगा, काम तो एग्जीक्यूटिव भी करेगा, लेकिन उसको रास्ता कौन दिखाएगा, गाइड कौन करेगा, उसका सारथी कौन होगा, दैट इज फाइनेंस। फाइनेंस यदि अर्जुन है हमारा हर एग्जीक्यूटिव, तो फाइनेंस डिपार्टमेंट को मुझे बोलने में संकोच नहीं है कि उसको मैं सारथी कृष्ण मानता हूं। वही बताता है कि कहां जाना है, कहां से करना है। यदि सारथी का हाथ है तो हम कभी पराजित नहीं होंगे। एक बार और मैं सोचा था कि पूरे महाभारत काल में भगवान श्री कृष्ण ने अपना विशाल रूप दिखाए थे 3 बार। एक बार बालकाल में माता यशोदा को दिखाए थे, दूसरा अहंकारी दुर्योधन को डराने के लिए दिखाए थे, चेतावनी देने के लिए उन्होंने अपना विशाल रूप दिखाया था, और तीसरा गीता का उपदेश खत्म होने के बाद अर्जुन को यानी स्कूटिव को उन्होंने दिखाया था। वो तीनों बार जो विशाल रूप दिखाए थे तीनों का उद्देश्य अलग था। जो बाल्यकाल में अर्जुन, बाल्यकाल में माता यशोदा का जो उन्होंने रूप दिखाया था वो इसलिए दिखाया था ताकि माता जी को नहीं बाकी सबको पता चल जाए कि मैं हूं तो इस विश्व में कुछ खराब नहीं होने दूंगा। यानी फाइनेंस डिपार्टमेंट जिस दिन प्रोपोजल वेटिंग करता है उस दिन बता देता है कि हम हैं, वंस ओके देन ओके। दूसरा दुर्योधन को चेतावनी देते समय उस समय पर्पस ये था कि यदि कोई बुराई है, किसी का माल इंटेंशन है, किसी की बुरी नीयत है हमारे कंपनी के ऊपर, तो हम हैं होने नहीं देंगे। मीन्स फाइनेंस है तो कोई दुर्योधन का दाल निकलने वाला है। ध्यान रखिए, बोलने का पर्पस कुछ और है। मेहता साहब
मतलब बहुत जरूरी है फाइनेंस को वो वाला रोल अपना रखने का कि वो कृष्ण की वो भूमिका भी निभाए, साथ में जब एक्चुअल लड़ाई होना शुरू होता है, जब वो गीता का ज्ञान देने के बाद जब वो विशाल रूप दिखाते हैं ताकि अर्जुन को, एग्जीक्यूटिव को कॉन्फिडेंस मिल सके, उसको विश्वास हो सके कि मेरा साथ सारथी मेरा है, मेरा कृष्ण है, मेरा फाइनेंस डिपार्टमेंट है, गो अहेड, हमको काम करने में कोई दिक्कत नहीं होगा, हम काम कर पाएंगे, विजय मेरी होगी। तो इस तरह से अपना सोच करके हमको काम करना होगा। दूसरा, आज मैं आप लोगों को ये बोलने आया हूँ कि मेरा हर कोल्ड इंडियन एक विजिलेंस ऑफिसर है। फाइनेंस वाले तो हैं ही, वो तो बॉन्ड जेम्स बॉन्ड हैं, वो नहीं होते तो वास्तव में हम लोग को अच्छा डायरेक्शन नहीं मिलता। कोल्ड इंडिया जहाँ तक पहुँचा हुआ है तो फाइनेंस डिपार्टमेंट के चलते ही पहुँचा हुआ है। आपके एक एक्शन से आप दीपक हैं, आप सूर्य हैं, आप सूर्य कुमार यादव हैं। आपके एक कैच से हम मैच नहीं जीतते हैं, आपके एक कैच से हम टूर्नामेंट जीतते हैं, आपके एक कैच से हम T20 वर्ल्ड कप का फाइनल जीतते हैं। मतलब यादगार है वो क्षण। आप दीपक हैं, आप विजिलेंस ऑफिसर हैं। मैं बोलता हूँ ना गीता का ज्ञान, मैं जब एग्जीक्यूटिव था तो कोई प्रपोजल जाता था उसमें 17 पॉइंट तक फाइनेंस वाले लिख के दे देते थे, तो मैं बोलता था करिए गीता का ज्ञान देखो आ गया। फिर मैं सोचा कि इतना ज्ञान आता कहाँ से है, तो रेलवे में उसको फाइनेंस कोड बोलते हैं, तो हमारे सीनियर ने बताया कि फाइनेंस कोड में लिखा हुआ है, उसके हिसाब से फाइनेंस वाला अपना ऑब्जर्वेशन देता है। तो मैं फाइनेंस कोड पढ़ा, फिर को डिटेल प्रपोजल बनाया कि अब तो कोई रिटर्न नहीं करेगा। फिर मैं गया तो फाइनेंस वाले ने फिर कुछ ऑब्जर्वेशन लगा कर लौटा दिया। अब बीइंग एग्जीक्यूटिव गुस्सा आया, सत्य है, स्वाभाविक है कि भाई इतना मेहनत करके हम कर रहे हैं। तो मैं अपने किसी और कलीग से डिस्कस किया तो बोले यार फाइनेंस वाले भी तो नौकरी कर रहे हैं, वो देखेगा नहीं तो क्या करेगा, ये तो अच्छा है कम से कम तुम्हारा भी प्रपोजल देख रहा है, तुम्हारा भी प्रपोजल देख रहा है। तब मुझको ध्यान आया कि वो गीता का पाठ जो मैं बोलता हूँ वो मैं सही बोलता था, कॉन्फिडेंस आता था कि हाँ चलो अच्छा हुआ देख लिया एक बार, कहीं कुछ गलती हुई तो सुधर गया। तो उसके बाद से और मैंने कहीं से डिस्कस किया और फाइनेंस वालों के बारे में, जब टेंडर फाइनल हुआ तो जो हमारा टेंडर फाइनल करना था, टेंडर कमेटी में हमारा फाइनेंस मेंबर जो था, सीनियर ऑफिसर था, वो बोला कि जो हमारा फाइनेंस ऑब्जर्वेशन है वो दिखा दीजिए। तो खाली वो देखा एक दो बार, बाद में देखा कि नहीं इन्होंने करेक्शन कर लिया है, सब कुछ ठीक ठाक कर लिया है, तो उसको लेकर के साइन किया। उसके बाद मेरा जितना टेंडर हुआ कभी उसने पढ़ा नहीं, सारा TC मिस्त्री से साइन करते गया, बिकॉज ही वॉज हैविंग सो कॉन्फिडेंस ऑन मी कि आदमी खुद भी फाइनेंस की तरह काम करता है। तो मतलब आपको यदि मैं बोल रहा हूँ कि आप विजिलेंस ऑफिसर हैं तो उस डायरेक्शन में हमको काम करना है। एक और मैंने कभी कभी सोचता हूँ कि जैसे विजिलेंस वालों का काम क्या है, रैंडम चेक कर लेते हैं, और फाइनेंस डिपार्टमेंट जैसे एयरपोर्ट में स्कैनर लगा हुआ है ना, एक पेन भी जाएगा वही स्कैन होगा, एक बड़ा बैग जाएगा वही स्कैन होगा, किसी भी डिपार्टमेंट का कोई भी फाइनेंस रिलेटेड यदि फाइल है तो फाइनेंस डिपार्टमेंट जरूर जाएगा, स्कैनिंग जरूर होगा। और यदि आप विजिलेंस ऑफिसर तरह काम कर रहे हैं, फाइल आपके पास आया स्कैनिंग के लिए आया, तो यदि कुछ गलती है तो उसको हाईलाइट कीजिए, ऑब्जर्वेशन तो दीजिए ही, जितना लिखना वो लिखिए, साथ में उसके बॉस को भी बोल दीजिए कि इसमें ये गलती हो रहा है, रिपीटेड मिस्टेक हो रहा है। बीच बीच में भी मैं बोलता हूँ PDP कंप्लेन, एक CBC ने बहुत अच्छा स्कीम निकाला था कि PDP रेजोल्यूशन की तरह यदि हम कंप्लेन करेंगे तो टॉप सेक्रेट होता है, तो PDP आप सब्सिडी वाले भी सुन रहे हैं, PDP रेजोल्यूशन गूगल बाबा में सर्च करके उसके बारे में डिटेल जानकारी ले लीजिए कि PDP रेजोल्यूशन की तरह से कंप्लेन कीजिए, चाहे जो भी हो PDP कंप्लेन के रेजोल्यूशन की आप कंप्लेन करेंगे तो आपकी आइडेंटिटी प्रूफ टॉप सेक्रेट रहती है, किसी को पता नहीं चलता है। तो ऐसे लोगों का जिसका स्कैनर में प्रॉब्लम आ रहा है उसको हम लोग छोड़ेंगे नहीं, उसको PDP कंप्लेन की तरह से ही हम लोग काम करेंगे।
यानी हमारा काम है जो भ्रष्ट हैं उनको बेनकाब करना, यानी हम छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हम विजिलेंस ऑफिसर हैं, हम फाइनेंस ऑफिसर तो हैं ही, साथ में विजिलेंस ऑफिसर की तरफ काम करेंगे, तो हमारा पीटपी का यूज करेंगे, उनको हमको हमारा इन्वायरमेंट नीट एंड क्लीन हो इस पर ध्यान रखना है। एक और मैं आपको बताने आया हूँ, इस प्लेटफॉर्म का मैं यूज कर रहा हूँ, कि जो ऑनेस्ट है उनका तो रेस्पेक्ट होना चाहिए, लेकिन यदि कोई भ्रष्ट है तो उसका कतई रेस्पेक्ट नहीं होना चाहिए, उसको सोसाइटी से हम बायकॉट क्यों नहीं करें। हमारा कल्चर बताता है कि जो भी हमारा यहाँ गड़बड़ आदमी है उसको हम लोग रेस्पेक्ट नहीं करते हैं। भगवान श्री राम के दो भक्त थे, एक थे हनुमान जी और एक थे विभीषण। दोनों भक्तों ने भगवान श्री राम के लंका में विजय करने पर बहुत ही अपने अपने ढंग से अच्छा कंट्रीब्यूशन था, लेकिन जरा सोचिए कि भगवान हनुमान जी का पूजा हर गली गली हर गांव में हर जगह होता है, लेकिन विभीषण का पूजा कहीं नहीं होता है। मतलब जो ईमानदार है उसकी हर जगह पूजा होनी चाहिए, जैसे हमारे हम लोग हनुमान जी की पूजा करते हैं, लेकिन जो ऐब वाला है उसका पूजा नहीं होना चाहिए। जानते हैं क्यों? विभीषण में सारी अच्छाइयाँ थी, लेकिन विभीषण में एक ऐब था। वो कविता तिवारी ने कविता में लिखा था, विभीषण राम जी के भक्त हैं ये जानते सब हैं, विभीषण राम जी के भक्त थे ये जानते सब हैं, मगर जो देशद्रोही हो उसे पूजा नहीं जाता, उसे पूजा नहीं जाता। यानी मैं हर फाइनेंस ऑफिसर से, चाहे यहाँ पर हो, सब्सिडी में हो, एरिया में हो, सबसे मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपके पास हर फाइल स्कैन के लिए जाती है, वहाँ देखिए और उसका लेकर के हम लोग रहेंगे, तभी हम लोग आइसोलेट कर पाएंगे विभीषण कौन है, हनुमान कौन है, उसको आइसोलेट कर पाएंगे। और विभीषण को यदि पूजा नहीं होती है तो उसी तरह से हमारे यहाँ जो भ्रष्ट है उसकी पूजा नहीं होना चाहिए। बायकॉट हिम। 1984 में बहुत सारी घटनाएं हुई थी, उसी समय हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या की गई थी, उसी समय भोपाल में एक गैस ट्रेजेडी हुआ था, उसमें मोर देन 1000 पर्सन का डेथ हो गया था। उसका जो मिथाइल जो भी गैस लीकेज था, जहरीली गैस थी, उसका कंपनी का जो मालिक था वो अमेरिकन था, वॉरेन एंडरसन। जब इतने लोग मर गए उसके बाद 4 दिन के बाद भारत सरकार ने उस पर सीबीआई इंक्वायरी सौंप दिया। 4-5 दिन के बाद हमारे वॉरेन एंडरसन आए अपने कंपनी को देखने के लिए भोपाल में, सीबीआई ने उनको अरेस्ट कर लिया, ये मानते हुए कि आप मेन कल्प्रिट हैं, कल्प्रिट है भी। फिर वो जो भी पॉलिटिकल सिचुएशन रही होगी, भारत वालों ने उनको वापस अमेरिका भेज दिया, जो भी कंपल्सन रहा होगा उसमें हम नहीं जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ बताना चाहता हूँ, जो आदमी हिंदुस्तान के मोर देन 1000 पर्सन को किल किया, अमेरिकन सोसाइटी ने उसको बायकॉट कर दिया, उसका सोसाइटी, उसके घर वाले भी उसको बायकॉट कर दिए। 2010 के आसपास जब वो मरे तो उनका डेड बॉडी लेने के लिए कोई नहीं आया, क्यों? क्योंकि उनको पता था किसको रिस्पेक्ट करना है, किसको नहीं रिस्पेक्ट करना है। तो इस तरह से या तो हम उसको सुधार करें चाहे उसको बायकॉट करें, इस मंशा से हम लोग काम करेंगे। एक और मैं हमेशा दूसरा मैं ये बोलने आया हूँ आपको, विजिलेंस डिपार्टमेंट, हमारे विजिलेंस के पास एक, जैसे आपका फाइनेंस मैनुअल होता है वैसे ही विजिलेंस मैनुअल भी होता है। उसका पहला लाइन लिखा है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, किसी भी मंत्रालय का, किसी भी कंपनी का को करप्शन फ्री होना है, उसकी जिम्मेदारी उसके सीईओ की है, उसके सीएमडी, उसके चेयरमैन की जिम्मेदारी होती है। विजिलेंस डिपार्टमेंट उसमें मदद करता है, हेल्प करता है, यानी विजिलेंस डिपार्टमेंट भी उसी तरह से है जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट है, जैसे हमारा
एमएम डिपार्टमेंट है, हमारा माइनिंग डिपार्टमेंट है, विजिलेंस डिपार्टमेंट आपके लिए है। मैं जिस दिन ज्वाइन किया तो मैंने एक कोट बनाया, विजिलेंस इज बाई यू, विजिलेंस इज फॉर यू, विजिलेंस इज विथ यू ऑलवेज। यानी ये मान के चलिए कि विजिलेंस वाले हैं जो हमको साथ देंगे। यदि मैं आपको सारथी बोल रहा हूँ तो हम आपका बड़ा भाई हैं, आप बोल्ड डिसीजन लीजिए, आप आग पे चलिए, यदि पैर जलेगा तो यहाँ पर विजिलेंस डिपार्टमेंट वाले हैं जो आपको मलहम लगाएंगे। मतलब ये मेंटलिटी नहीं रखना है कि विजिलेंस डिपार्टमेंट का काम रोकना है। जब हम लोग ऑनरेबल सीबीसी को बुलाए थे यहाँ पे तो उन्होंने बोला था कि विजिलेंस डिपार्टमेंट का भी टारगेट वही है जो 838 का, यदि टारगेट हमारा फाइनेंस का है, माइनिंग का है, एमएम का है, तो 838 टारगेट हमारा विजिलेंस का भी है। कैसे ऑब्जेक्टिव हो, कैसे आप बोल्ड डिसीजन ले सकें, कैसे हमारा इन्वायरमेंट करप्शन फ्री इन्वायरमेंट हम दे सकें, उसके लिए हमको काम करना है। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, 99% हमारे विजिलेंस डिपार्टमेंट वाले जो मेहनत करते हैं वो होता है सिस्टम इम्प्रूवमेंट में। कहीं कुछ कमी है फाइनेंस मैनुअल या किसी एसओपी में या किसी चीज़ में कमी है तो उसको विजिलेंस वाले रिसर्च करते हैं और उसको डिपार्टमेंट को बताते हैं। वो सिस्टम इम्प्रूवमेंट हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन को देते हैं, मैनेजमेंट को देते हैं, वो इम्प्लीमेंट होता है और फिर उसको लेकर के हम लोग ट्रेनिंग करते हैं। विजिलेंस डिपार्टमेंट इसलिए है कि आप बोल्ड डिसीजन ले सकें। कभी मैं डिस्कस कर रहा था कि डिसीजन हम कैसे लेते हैं, बोल्ड डिसीजन हम तभी ले पाएंगे जब हमको नॉलेज हो, जब हमको ट्रेनिंग हो, हमको एक्सपीरियंस हो और माहौल ऐसा हो जहां बोल्ड डिसीजन लेने में कोई संकोच न हो रहा हो, दैट इज करप्शन फ्री इन्वायरमेंट हो, तो हम डिसीजन लेने में कहीं कमी नहीं कर पाएंगे। आपको मैंने बहुत सारा फाइल देखा, फाइनेंस का भी नोट फाइल देखा और मुझे दुख हो रहा है बोलते हुए कि हम जिसको सारथी मान रहे हैं वहाँ भी बहुत कमी है। आज ही एक कविता गाना सुन रहा था कि मझधार में नैया डोले तो माझी उसे पार लगाए, मझधार में नैया डोले तो माझी पार लगाए, माझी जब नाव डुबोए तो उसे कौन बचाए। नहीं, ये ताली बजाने के लिए नहीं है, मतलब हो गया कि हम अपना मैनुअल, हम फाइनेंस मैनुअल 1977 से लेकर के 2023 में जाकर के अपडेट किए, रिवाइज किए, मैनुअल हमारा अपडेट हो गया, इतना एसओपी आ गया, यहाँ तक कितना हम लोग अपडेट कर लिए हर सिस्टम को, बिजनेस डिपार्टमेंट का कितना सारा सिस्टम इम्प्रूवमेंट है। इस सारा होने के बाद भी हमारे फाइनेंस वाले भी गलतियां कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि उन्होंने जो मैनुअल अपडेट हुआ ऑलमोस्ट सी चेंज हुआ है। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं अपना कोल इंडिया मैनेजमेंट का कि जिन्होंने 46 इयर्स के बाद मैनुअल को रिवाइज किया। मैंने हमारे पुराने चेयरमैन साहब का, मेहता साहब, उसमें डीएफ का पोस्ट वैकेंट था कि इन्होंने दिन रात लग करके हमारे ख्याल से पूरे साल भर वो शांति से सोए नहीं होंगे कि पूरा कंप्लीट मैनुअल चेंज हुआ है। वो मैनुअल जब चेंज हो गया तो हमारी ड्यूटी बनती है हर नीचे और तक का जो कि हमारे उस पर्टिकुलर मैनुअल को यूज कर रहे हैं उनको ट्रेनिंग दे, बता सके, नहीं तो गलती करेगा। हम एज ए डायरेक्टर और एज ए एग्जीक्यूटिव हम फाइनेंस ओपिनियन मांग रहे हैं इसमें क्या करना है, पता कि फाइनेंस ओपिनियन ही गलत आ रहा है। जब फाइनेंस का ओपिनियन भी गलत होगा, जब माझी ही खुद नाव डुबाएगा तो फिर उसको कौन बचाएगा। इसलिए ट्रेनिंग हम लोग का जरूरत है। ये हम लोग अप्रैल से मैराथन ट्रेनिंग शुरू किए। एक और मैं बताऊं, मैराथन ट्रेनिंग हमने नाम क्यों दिया इसका, कोल इंडिया इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है कि हमारा CIL हेडक्वार्टर से लेकर के फिर सब्सिडरी से लेकर के एरिया ऑफिस में और 2.4 लाख से ज़्यादा हमारे एम्प्लॉई हैं, तो उनको एक दो ट्रेनिंग से काम नहीं चलेगा, उनको सीरीज ऑफ ट्रेनिंग देना पड़ेगा, दैट इज उसके लिए हम मैराथन ट्रेनिंग आया। और एक और है, कोल इंडिया इतना अच्छा हो चुका है
इतना उनको नॉलेजेबल होना चाहिए, उनको इतना ट्रेंड होना चाहिए कि वो कोई बहाना ना बना सके। इसलिए हमने इसमें टैगलाइन दिया था कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। हर आदमी याद करिए, इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। मैंने हमको पता नहीं था सर कि मैनुअल रिवाइज हुआ है, या हमको पता नहीं था सर कि ये सिस्टम इम्प्रूवमेंट है, ये एक्सक्यूज नहीं चलेगा। यदि ऐसे कोई गलती में पाया गया तो यदि एक्शन होता है तो ऐसा होना भी चाहिए। तो ये हमको इसलिए ट्रेनिंग की ज़रूरत है। हम लोग हर महीने एक ISCM में मेगा ट्रेनिंग कर रहे हैं, और लक्की थे हमारे PD शर्मा साहब, बहुत लक्की थे कि उन्होंने CTE CBC को इनवाइट किया था, वो आए थे, आकर के उन्होंने MM के ऊपर उन्होंने लेक्चर दिया था। कोल इंडिया इतना धन्य है कि CBC के CTE जो चीफ टेक्निकल एग्जामिनर हैं वो हमारे लिए पढ़ाने आ गए। और हमारे जो अभी हम लोग जो प्लान किए हैं ISCM में, वो भी लक्की होंगे कि हमारे जो प्रेजेंट DF और ex-DF हैं वो आकर के वहाँ पर लेक्चर लेंगे, जिस तरह से हमको मेहता साहब ने बताया। एक और जो हमने अभी हम लोग इस साल 1 नवंबर को 50th फाउंडेशन डे बनाएंगे CIL का, यानी CIL पूरा 49 ईयर का हो जाएगा। अगले साल हम लोग 50 ईयर्स कंप्लीट हो जाएंगे, यानी ऑलमोस्ट 1.5 साल का समय है। मैं आप साहब को यहाँ बोलना चाहता हूँ कि हमको कोल इंडिया को रूल बेस्ड कंपनी से वैल्यू बेस्ड कंपनी बनाना है। आप चेयरमैन साहब का 26 जनवरी का स्पीच सुनिएगा, आखिरी में उन्होंने बोला है कि कोल इंडिया को हमें न केवल मूल्यवान कंपनी बल्कि मूल्यों का भी कंपनी बनाना है। मतलब हम पैसे वाले हो गए और हमारा वैल्यू कुछ नहीं है, हम रूल को नहीं फॉलो कर रहे हैं, जंगल राज है हमारे अंदर, तो इसका कोई मतलब नहीं है। तो ब्रांडिंग पे हम लोग 1.5 साल काम करें और कोल इंडिया को ब्रांडेड कंपनी बनाएं, इस डायरेक्शन में हमको काम करना पड़ेगा। इसमें हर आदमी को एज ए बिजनेस ऑफिसर काम करना पड़ेगा, हर फाइनेंस ऑफिसर, हर कोल इंडियन को ट्रेंड होना पड़ेगा ताकि कोई गलती ना कर पाए। और मुझे पूरा विश्वास है कि 2047 में जब हम लोग लक्ष्य रखे हैं विकसित भारत का, और जिस तरह से कंट्रीब्यूशन है कोल इंडिया का विकसित भारत में, और जिस तरह से आप लोग मेहनत कर रहे हैं, तो उसके ग्रोथ से कदम मिला करके चलेंगे तो हम लोग तभी कर पाएंगे जब हमको आप डिसीजन हमारा बोल्ड हो। हम लोग उस समय तक देखिएगा, हो सकता है कि गैसिफिकेशन और सोलर प्लांट और बाकी टेक्नोलॉजी में जाना पड़ेगा, तो उसको भी ध्यान में रखना है कि नया टेक्नोलॉजी, नया इनोवेशन, न्यू आइडिया, तो अलग तरह का बोल्ड डिसीजन लेना पड़ेगा। उसमें फिर से सारथी का जरूरत पड़ेगा, हो सकता है हमको चक्रव्यूह ना पड़े, तो उसमें सारथी की बहुत ज़रूरत है। हो सकता है कि द्रोण को हो जाए, जो भी आपको सिचुएशन आप देख रहे हैं कि क्या हमको करना पड़ेगा, उस समय फाइनेंस डिपार्टमेंट को भी इक्वली नॉलेज रखना पड़ेगा टेक्निकल फील्ड में भी, ताकि आप डिसीजन ले सकेंगे। तो इसीलिए आपको बोल्ड डिसीजन लेना पड़ेगा और बढ़ के काम करना पड़ेगा। गलतियाँ तो होती हैं, गलतियाँ होने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका नीयत खराब नहीं होना चाहिए। जो भी आप डिसीजन ले रहे हैं आप डिसीजन लीजिए। हम जो भी डिसीजन ले रहे हैं, जब ऑप्शन डिसीजन कब लेते हैं, जब ABCD ऑप्शन हो। कोई हमने डिसीजन लिया, मान लीजिए गलत हो गया, तो यदि आपसे कोई गलती हो गई तो आपका बॉस भी माफ कर देगा, हो सकता है कि कुछ डांट करके लेकिन छोड़ देगा। लेकिन यदि आपका कुछ मालाफाइड इंटेंशन है, दैट इज कॉल्ड विजिलेंस एंगल, आप अपना पर्सनल गेन के लिए कुछ ऐसा डिसीजन लिया है, आपने जो डिसीजन लिया कंपनी के लिए लिया, गलत हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, सोच समझ के डिसीजन लिया आपने, मैनुअल को रूल को देखते हुए डिसीजन लिया आपने, जो सिचुएशन वहाँ पर था उसको ध्यान में रखते हुए डिसीजन लिया। और फाइनेंस वालों को मैं बोलना चाहूँगा कि जो भी एग्जीक्यूटिव डिसीजन ले रहा है उसको बोल दीजिए कि उसको रिकॉर्ड कर देगा कि सर क्यों डिसीजन ले रहा है। मैं भी ये बोलना चाहता हूँ कि आप एग्जीक्यूटिव को बोलिए कि हम ये डिसीजन ले रहे हैं, आप उसमें पार्टी जब बन रहे हैं तो उसमें आप इसको हाईलाइट कर दीजिए। यदि वो 10 साल बाद 15 साल बाद डिसीजन गलत भी हो गया तो भी उस आदमी को आत्मग्लानी नहीं होगी, क्योंकि उसने सिचुएशन के हिसाब से लिया था डिसीजन।
लेकिन यदि उस आदमी ने अपने हित के लिए लिया डिसीजन, अपने स्वार्थ के लिए, अपना कुछ फ़ायदा के लिए लिया, कंपनी को नुकसान पहुंचाने के लिए लिया, नीयत ठीक नहीं है, उसको फिर किसी ने कोई माफ़ नहीं करेगा। उसमें मैंने कहीं एक कविता पढ़ा था कि बख्श देता है खुदा उनको जिनकी तकदीर ख़राब होती है। तकदीर ख़राब था, गलती हो गया। बख्श देता है खुदा उनको जिसकी तकदीर ख़राब होती है। लेकिन जीएम साहब, राव साहब, लेकिन वो हरगिज नहीं बख्शे जाते, लेकिन वो हरगिज नहीं बख्शे जाते जिसकी नीयत खराब होती है। यदि आपका नीयत खराब है तब आप कुछ ऐसा डिसीजन लिए हैं तो आपको कोई नहीं छोड़ पाएगा। ये विजिलेंस वालों, फाइनेंस वालों के लिए भी एप्लीकेबल है और गैर फाइनेंस वालों के लिए एप्लीकेबल है। यदि हम गलत कर रहे हैं, कुछ ऐसा गलत कर रहे हैं जिसमें नीयत खराब है, तो उसको कोई नहीं बचा सकता है। तो आइए सब मिल करके हम लोग ये काम करें। और हमारे ऑनरेबल पीएम तो बोलते हैं यदि संकल्प करें तो सिद्धि जरूर मिलेगा। मैंने आपको बोला कि दीपक हैं, हमारा कोल इंडियन दीपक है, तो एक जुगनू यदि चाह ले तो भी वो अंधेरा को हर लेता है। अंधकार से लड़ने का संकल्प कोई कर लेता है, अंधकार से लड़ने का संकल्प कोई कर लेता है, तो एक अकेला जुगनू भी सब अंधकार हर लेता है, सब अंधकार हर लेता है। आइए हम लोग इस ट्रेनिंग को, जो यूनिक ट्रेनिंग किए हैं, इससे फ़ायदा उठाएं। और ये मैराथन ट्रेनिंग लगातार चलता रहेगा, हर वीक में कर रहे हैं और लास्ट में ISEM ये ख़त्म करेंगे। और इसके लिए मेहता साहब को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने लोगों को ट्रेन करने के लिए किया। एक और मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी डिपार्टमेंट के हेड हैं वो अपने नीचे वालों को ये इंश्योर करें कि वो आदमी ट्रेंड है, ही हैज़ सफिशियंट नॉलेज ऑफ दैट पर्टिकुलर जॉब जिसके लिए आप उसको अपॉइंट किए हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि क्लास करके ट्रेनिंग ले, अपने से पढ़ करके ले ले, चाहे सामने वाला से ले ले, चाहे बॉस से पूछ के ले ले, चाहे वो खुद अपना उसको ट्रेंड करें। क्योंकि यदि वो गलती कर रहा है तो वो तो एक्सक्यूज नहीं होगा, साथ में उसका जो ऊपर वाला है उसको भी हम नहीं छोड़ने वाले हैं। भी हमने ड्यूटी बनाया, आप हमारे सेक्रेटरी कुल ने बोला था मीटिंग में कि बहुत हो गया ट्रेनिंग, बहुत हो गया हाथ पर जोड़ने का, अब एक्शन करने की ज़रूरत है। तो यदि कोई हमारे डिपार्टमेंट में कोई जूनियर ऑफिसर कुछ नहीं गलती किया तो उसका जो हेड है, पर्टिकुलर टेंडर सेक्शन का जो हेड है, उसकी ड्यूटी बनती है उसको सारा टेंडर दिखाना, जो बिल सेक्शन का हेड है उसको सब बताना, तो उसको ट्रेंड करें। यानी आप सीखें और अपने साथ वालों को सिखाएं, ये मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। और कोल इंडिया को ब्रांडेड बनाना है, इसके लिए काम करना है। थैंक यू। थैंक यू सो मच सर फॉर योर इंस्पायरिंग वर्ड्स एंड परपेचुअल सपोर्ट। जिस पथ पर हम अग्रसर हैं विकास अवश्य हमें मिलेगा। इन द वर्ड्स ऑफ हेनरी फोर्ड, इफ एवरीवन इज मूविंग फॉरवर्ड देन सक्सेस विल टेक केयर ऑफ इटसेल्फ। सो ऑन दिस नोट मूविंग फॉरवर्ड आई वुड लाइक टू इन्वाइट आवर फर्स्ट स्पीकर फॉर टुडे, श्री सुनील कुमार मेहता सर, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर फाइनेंस, टू बिगिन द फर्स्ट टेक्निकल सेशन ऑन द टॉपिक मैक्सिमाइजेशन ऑफ शेयर होल्डर्स वेल्थ। सर नमस्कार। मैराथन ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर कैपेसिटी बिल्डिंग के प्रेरणा स्रोत परम आदरणीय बीके त्रिपाठी साहब, CBO CIL, आज के प्रमुख वक्ता जिनको हमने एक सप्ताह पहले ही से बोल के रखा कि कोल इंडिया में आपको आना है, CA विकास बंका, वो मुझे कल बोल रहे थे कि मैं आपको चाचा बोलूँगा, लेकिन मैं आपको छोटा बनाई भाई ही बना कर रखूँगा। मैं 60 साल के उम्र में भी इतना फिट रखूँगा कि आपको चाचा नहीं बुला सके। हमारे ED, GMs, HOD, फाइनेंस एग्जीक्यूटिव और वेबलिंक से जुड़े हुए हमारे सब्सिडी के डायरेक्टर फिनेंस,
HODs, GMs, हमारे दूर दराज में जितने फाइनेंस एग्जीक्यूटिव जो वेबसाइट से जुड़े हैं, मैं सबको आपके इस प्रोग्राम में स्वागत करता हूँ। मुझे एक टॉपिक दिया गया है, मैक्सिमाइजेशन ऑफ शेयर होल्डर्स वेल्थ ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन। आप देखेंगे बंगाल में जब कभी भोज पे जाएंगे तो दाल चावल के बाद सबसे पहला सब्जी दिया जाता है वो है करेला का सब्जी, छोटा सा। अगर वो आप खा लेते हैं तो उसके बाद जो भी आइटम आएगा आपको स्वादिष्ट लगेगा। तो ये जो सीरीज चल रहा है, जो सीवीएस साहब के प्रेरणा स्रोत से सीरीज चलेगा ट्रेनिंग का, आज भी है, 19 को होगा, फिर IIC में होगा। आज अगर आप मेरा स्पीच सुन लेंगे उसके बाद जो भी स्पीकर आएगा हमसे, आपको अच्छा ही लगेगा। टॉपिक जो है उसको देख के ही लगा होगा सभी को, जो हमारे वेबसाइट वेब लिंक में जुड़े हैं या जो सामने बैठे हैं, कि मैं स्टॉक मार्केट के बारे में बोलूँगा, जैसे अनिल सिंह भी बोलते हैं या विजय केडिया। अभी हाल में ही मैं विजय केडिया से मिला था, कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम में आए थे, तो मैंने उनसे बात भी किया, सर आप स्टॉक मार्केट तो कम बोलते हैं, गीत ज़्यादा सुनाते हैं। उन्होंने जो गीत सुनाया था कि थोड़ा प्रॉफिट जो आना शुरू हो गया, मुझको लगने लगा मैं गुरु हो गया। तो मैं आज गुरु का रोल नहीं अदा करने आया हूँ कि मैं आपको टिप्स दूंगा कि आप पैसा कहाँ इन्वेस्ट करें, हाउ टू मैक्सिमाइज द शेयर होल्डर। दिस आई विल स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ एज ए लीडर ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन CPSC, स्पेशली पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की तरफ से, कि आप शेयर होल्डर्स का जो वैल्यू है, जो वेल्थ आप कैसे बढ़ाएं, जो एक ऑर्गेनाइजेशन एक मैनेजमेंट साइड से एक विजन भी होता है और एक हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि हमारे अपने शेयर होल्डर्स का वेल्थ जो है या पर शेयर जो रेट वो कैसे बढ़ाएं, हम क्या स्टेटमेंट दें, क्या परफॉर्म करें, क्या अवेयरनेस करें। आपको तो पता ही है कि कोल इंडिया का शेयर जो है 2010 में जब लिस्टिंग हुआ था तो करीब करीब 372 से लिस्टिंग होकर 400 तक गया, 400 से फिर 140 के बीच काफ़ी दिनों तक रहा। जब CVO साहब ज्वाइन किए थे तो 230 रेट रहा और एक साल में आज वो 500, आज सवेरे भी 500 था, कल भी 500 था। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो बढ़ते बढ़ते मोर देन 3 लाख करोड़ है। आपको लगता होगा कि 3 लाख करोड़ से एडवांटेज सिर्फ शेयर होल्डर्स को है, ये आपको गलतफहमी है कि शेयर होल्डर्स ही धनी हो रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिसका 100% इक्विटी रहा, धीरे धीरे डिसइन्वेस्टमेंट करती है और जो पैसा मिलता है वो देश के विकास के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, एक सोशल वर्क या कहा जाए कि सामाजिक के नीचे तबकों के विकास के लिए किया जाता है। आप अगर आप ध्यान देंगे पिछले साल ही हमारा 3% शेयर ऑफलोड हुआ था 226.10 रुपया में, FIs या DIA के तरफ से ओवर सब्सक्राइब हुआ था, रिटेल इन्वेस्टर सबसे ओवर सब्सक्राइब हुआ था, बट हमारा एम्प्लॉई के साइड से फुल्ली अनसब्सक्राइब था। हमारे एम्प्लॉई को ही हमारी कंपनी में कॉन्फिडेंस नहीं था कि शेयर कर दे। आज वो करीब करीब 116-117% एप्रिसिएशन 1 ईयर में हो चुका है। गवर्नमेंट ने 3% जो ऑफलोड किया था उसमें गवर्नमेंट को 4,100 करोड़ रुपया उसमें मिला था। आज के दिन में 3% अगर ऑफलोड करती है तो आज का जो 500 का प्राइस है, अगर 480 में भी ऑफलोड करती है 3%, तो करीब करीब 8,500 करोड़ भारत सरकार को मिलेगा, जो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर अपने कंट्री का डेवलपमेंट में कर सकते हैं। तो मैक्सिमाइजेशन ऑफ शेयर होल्डर्स का इम्पोर्टेंस सिर्फ शेयर होल्डर के तरफ से नहीं है, मैनेजमेंट के साइड से भी है। और एक CPSE में जो गवर्नमेंट का मैक्सिमम शेयर होल्डिंग रहता है उसके साथ क्या एडवांटेज मिलता है। अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में CFO हैं या मैनेजमेंट में CEO हैं या टॉप चेयरमैन हैं या बोर्ड के मेंबर हैं, तो आपको बहुत सारा डिसीजन लेना पड़ेगा कि हाउ टू मैक्सिमाइज द शेयर होल्डर्स वेल्थ। तो अगर आप गवर्नमेंट कंपनी है, CPSE है, तो आपको 3 बात का ध्यान रखना पड़ेगा, ऑलवेज 3 रूल्स एंड रेगुलेशंस। आई विल टॉक ओनली अबाउट द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ
दिस मेथड ऑफ मैक्सिमाइजेशन ऑफ द वेल्थ ऑफ शेयर होल्डर्स, इन्हें की आपको टिप्स आज देने के लिए, मेरे जितने भी वेब में हम लोग यही जोड़ के रखे कि मैं टिप्स दूंगा, एक्चुअली टिप्स देना नहीं है, मुझे रूल्स एंड रेगुलेशन बताना है। आप रूल्स एंड रेगुलेशन, जैसे सीईओ साहब ने कहा कि आप एक दिया है फाइनेंस को, आप रूल्स एंड रेगुलेशन मैनेजमेंट को जरूर आपको पता होना चाहिए और मैनेजमेंट को भी बताना चाहिए कि आप जो डिसीजन लेंगे वो सही होगा या गलत होगा कंट्री के लिए, कंपनी के लिए। तो तीन फैक्टर्स आपको ध्यान रखना है, एक तो कंपनी एक्ट, दूसरा इनकम टैक्स एक्ट, और तीसरा जो हम सीपीएससी में लागू होता है वो डीपम, डिपार्टमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट पब्लिक एसेट्स मैनेजमेंट, जो उन्होंने सर्कुलर इशू किया है। तो मैक्सिमाइजेशन ऑफ वेल्थ के लिए हमारे पास चार मेथड जो है आज के दिन हम लोग उसको उपयोग करते हैं। एक डिविडेंड के रूप में शेयर होल्डर्स को देते हैं जिससे उसका मैक्सिमम वेल्थ क्रिएशन होता है, दूसरा बोनस शेयर इशू करते हैं, तीसरा बायबैक करते हैं, और चौथा है स्प्लिट ऑफ शेयर, स्प्लिटिंग ऑफ शेयर्स। चार मेथड है जिसके चलते जिससे आप मैक्सिमाइजेशन ऑफ शेयर होल्डर्स वेल्थ बढ़ेगा। सर कितना टाइम हुआ, टाइम कितना हुआ ज़्यादा, हम मैं कम शब्दों में ब्रीफ करूंगा, बाद जो भी है बाद में हमसे पूछ सकते हैं। मैं चाहूंगा कि विकास बंका जी, इन्होंने अपना समय बहुत कीमती वक्त निकाला जीएसटी पे, वो बोले, बहुत ही ब्रीफ में रूल्स एंड रेगुलेशन बता देता हूं। डिविडेंड अगर इनकम टैक्स में देखें तो डिविडेंड इज कवर्ड अंडर सेक्शन 123-128, जिसमें कहा गया है कि डिविडेंड का मीनिंग है कि आप जो कमाए हैं, जो रिटेन अर्निंग है, जो रिजर्व सरप्लस है, वहाँ से आप शेयर होल्डर्स को कैश के रूप में आप डिविडेंड देते हैं। दिस इंक्लूड्स इंट्रीम डिविडेंड एंड फाइनल डिविडेंड। इंट्रीम डिविडेंड देने का पावर बोर्ड को है, बोर्ड डिक्लेयर करती है, और विद इन 5 डेज हमको स्पेशल बैंक अकाउंट में पैसा जमा करना पड़ता है, विद इन 30 डेज पेमेंट करना पड़ता है। उसमें अनक्लेम्ड मनी या जो पेमेंट नहीं हो पाया स्पेशल अकाउंट में, हम 7 दिन के अंदर ट्रांसफ़र करना पड़ता है। 7 ईयर्स तक अगर आप पैसा ट्रांसफ़र नहीं हो पाया तो हम एजुकेशन एंड इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड में उसको ट्रांसफ़र करते हैं। इनकम टैक्स, अगर आप डिविडेंड डिक्लेयर कर रहे हैं तो इनकम टैक्स में भी देखना पड़ेगा। 2020 में बजट में जब आया, उससे पहले कॉरपोरेट को डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देना पड़ता था। आप अगर 100 रुपये डिविडेंड देते हैं तो 20.56% आपको डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स इनकम टैक्स में जमा करना पड़ेगा आपको, और आप उसका डिविडेंड डिक्लेयर करेंगे। डिविडेंड जो शेयर होल्डर्स को मिलता है दैट विल बी टैक्स फ्री। बट अभी 2020 के बाद ये रूल चेंज हो गया है, सीपीएससी या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन डिविडेंड डिक्लेयर करती है उसे कोई टैक्स नहीं पड़ता है। 5,000 से ऊपर है तो आप TDS काट के 10% TDS काट के भारत सरकार के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जमा कर दीजिए, और ये डिविडेंड आपके हाथ में टैक्सेबल है, एक्सेप्ट गवर्नमेंट को जो हम डिविडेंड देते हैं वो टैक्स नहीं लगता है, और रेस्ट जो आप इन्वेस्टर हैं, जो भी FIIs है, रिटेल इन्वेस्टर, आप अपने इनकम में जुड़ेगा, आपके टैक्स स्लेब के हिसाब से आपको टैक्स देना है। अभी तक कोल इंडिया ने 249 रुपया टैक्स 2010 के बाद 249 रुपये पर शेयर डिविडेंड दे चुकी है, जो बहुत बड़ी अमाउंट है। 232 रुपये में सर ये हम लोगों ने IPO लाया था, अभी तक 249 रुपया हमने डिविडेंड दे चुका है। तो समझिए आपका जो शेयर है वो फ्री का शेयर है, और 500 रुपया और जो आपके पास है वो पूरा आपका पूरा, समझिए तो आप इंडेक्सिंग कर दीजिए जो भी हो, बस प्रॉफिट का है। बट डिविडेंड डिक्लेयर करने से मैं ये टैक्सेस रूल का तीसरा है जो है आपको दीपम गाइडलाइंस की फॉलो करना है। दीपम गाइडलाइंस में बोलता है कि आपको मिनिमम जो उस साल का पैट है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, उसका 30% आपको डिविडेंड मिनिमम डिक्लेयर करना पड़ेगा, या 5% ऑफ नेटवर्थ, 5% नेटवर्थ। सपोज अभी कोल इंडिया का नेटवर्थ 82,000 करोड़ है, तो आपको 5% लेंगे तो 4,000 करोड़ होता है, तो 4,000 करोड़ मिनिमम आपको डिविडेंड देना ही पड़ेगा। तो 30% ऑफ पैट और 5% ऑफ नेटवर्थ, विच एवर इज हायर, जो ज़्यादा रहेगा वो आपको देना पड़ेगा। तो ये तीन क्राइटेरिया आपको फॉलो करके ही डिविडेंड डिक्लेयर करना है। दूसरा आता है, आप अगर शेयर होल्डर्स का वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं, आप उसको कुछ इनाम के रूप में देना चाहते हैं, दैट इज़ बोनस शेयर। अब बोनस शेयर जो है वो रिजर्व एंड सरप्लस मनी, शेयर प्रीमियम अकाउंट और कैपिटल रिटेंशन रिजर्व से जो बैलेंस है वो आप उससे आप डिविडेंड डिक्लेयर बोनस शेयर दे सकते हैं। कोल इंडिया ने अभी तक अपने इतिहास में बोनस शेयर नहीं इशू किया, बल्कि वो डिविडेंड पे ज़्यादा प्रेफरेंस देती है। बोनस शेयर इशू करने का रूल्स है कि आप अपना ये तीनों बैलेंस देख लीजिए, कितना
कैपेसिटी है, आप उसके हिसाब से अगर 1:1 बोनस शेयर दिया तो एक शेयर के बदले में एक शेयर आपको फ्री में मिलेगा। इसका ये पर्पस होता है बोनस शेयर का कि कभी कभी क्या होता है कि शेयर प्राइस काफ़ी हाई रहता है, किसी किसी शेयर प्राइस 12,000-15,000 है, तो रिटेल इन्वेस्टर्स को वो खरीदने का मौका नहीं मिलता। तो आप 1:3, 3:1 आप बोनस इशू कर दिए तो ऑटोमेटिक जिस दिन एक्स बोनस होगा वो उससे डिवाइड होकर ऑटोमेटिक प्राइस कम ही होता है। दूसरा है, अगर आप इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से देखेंगे तो बोनस शेयर का वैल्यू 0 माना जाता है। आपने अगर 100 रुपये में एक शेयर खरीदा और 1:1 बोनस दिया, जिस दिन एक्स बोनस होगा तो उसका प्राइस 50 रुपीज रहेगा, कि 1:1 50 रुपीज। लेकिन टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर उस दिन आप शेयर बेचते हैं तो आपका 100 रुपीज कॉस्ट होगा माइनस 50 रुपीज सेल वैल्यू, तो आपको 50 रुपया लॉस दिखलाएगा। अब डिपेंड करता है कितने दिन रखे, सपोज आप लॉन्ग टर्म है तो लॉन्ग टर्म में 50 रुपया लॉस दिखलाएगा आपको, और आज के दिन जो अलॉटमेंट हुआ बोनस शेयर इसका वैल्यू 0। जिस दिन आप बेचेंगे, सपोज आप शॉर्ट टर्म में बेच दिए विद इन 1 ईयर, तो शॉर्ट टर्म 50 रुपया प्रॉफिट होगा, सपोज प्राइस 50 रुपये ही साल भर रहा, एक साल के बाद बेचेंगे तो लॉन्ग टर्म गेन 50 रुपया, इसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे तो आपको अल्टीमेटली टैक्स फ्री आता है। तो ये टैक्स पॉइंट रूप से आपको देखना है। दीपम गाइडलाइंस बोलता है, अगर आप पब्लिक सेक्टर में है तो आपको दीपम गाइडलाइंस भी फॉलो करना पड़ेगा। दीपम गाइडलाइंस बोलता है कि आपका रिजर्व एंड सरप्लस से रिटेन अर्निंग जो है, एंड फ्री रिजर्व जिसको बोलते हैं, आपका पेड अप शेयर कैपिटल से 5 टाइम्स हो चुका है, 5 टाइम्स और मोर, तो आपको बोर्ड में लेके जाना पड़ेगा कि इसको बोनस देने का टाइम आ गया है। अगर आप बोनस नहीं देते हैं तो आपको एक्सप्लेनेशन या जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा कि हम क्यों बोनस देना नहीं चाहते। बट अगर आपका रिजर्व एंड सरप्लस पेड अप शेयर कैपिटल से 10 टाइम्स हो गया तो आपको कंपलसरी है बोनस डिक्लेयर करना, चाहे वो हमारे सब्सिडी कंपनीज आज के दिन में स्पेशली NCL और SCCL बोनस शेयर इशू करते हैं, क्योंकि उनका रिजर्व एंड सरप्लस पेड अप शेयर कैपिटल से 10 टाइम्स है। तो ये दीपम गाइडलाइंस के हिसाब से कंपलसरी है, अदरवाइज कंपनी एक्ट में कहीं कंपलसरी नहीं लिखा गया। इनकम टैक्स में टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आता है। तीसरा, शेयर होल्डर्स वेल्थ क्रिएशन के लिए बाईबैक ऑफ शेयर्स को हम लोग यूज़ करते हैं कि कभी कभी मार्केट बहुत क्रैश कर जाता है, स्पेशली आप देखेंगे टाटा ग्रुप के कंपनी या रिलायंस के, तो अपने शेयर होल्डर्स को बचाने के लिए जो मार्केट प्राइस से ऊपर जाके बोलते हैं हम 140 मार्केट प्राइस, हम 200 में बाईबैक करेंगे, तो नीचे गिरने को अरेस्ट कर लेती है कि हमारे पास रिजर्व एंड सरप्लस है, हम बाईबैक हाई प्राइस में कर सकते हैं। तो एक प्रकार से एक प्रोटेक्शन है कि हम हायर मैनेजमेंट हायर साइड में बाईबैक करेंगे, उसके बाद रिजर्व एंड सरप्लस में काफ़ी पैसा है, कैश बैलेंस है, तो वो करके शेयर होल्डर्स का वेल्थ क्रिएशन करती है, वो नीचे नहीं आने देते। आपको अगर देखना होगा तो जो सेक्शन 68 है ऑफ कंपनी एक्ट, उसमें बोलता है कि कंपनी कैन बाईबैक आउट ऑफ फ्री रिजर्व एंड सरप्लस अप टू 10% बाईबैक करने के लिए बोर्ड को पूरा पावर है, बोर्ड अपने पावर से 10% शेयर्स को बाईबैक कर सकती है। अगर 25% शेयर तक बाईबैक करना है तो स्पेशल रिजर्वेशन होकर आपको AGM में जाना पड़ेगा, शेयर होल्डर से कॉन्सेंट लेना पड़ेगा। दीपम बोलता है बाईबैक करने के लिए कि दीपम का कहना है कि अगर आपको बाईबैक करना है तो आप अपना फंड पोजिशन देख लीजिए, और उसमें एक मिनिमम इतना दिया है कि अगर आपके पास 1,000 करोड़ कैश बैलेंस है और 2,000 करोड़ नेटवर्थ है तभी ही आप बाईबैक कर सकते हैं, इससे नीचे बैलेंस रहेगा तो PSU को बाईबैक करना कंपलसरी नहीं है, एज पर दीपम गाइडलाइंस। कोल इंडिया ने अभी 3 या 4 बार लास्ट 2019 तक अपने शेयर को बाईबैक किए थी, 2019 तक करीब 1.8% ऑफ कोल इंडिया का जो शेयर है वो बाईबैक में। आप देखेंगे हमारा शेयर अगर 2010 का अकाउंट्स देखेंगे तो 6313 के आसपास हमारा पेड अप शेयर कैपिटल था, 6,300, अभी 6162 6,162 ही पेड अप शेयर चल रहा है। डिफरेंस अमाउंट हम लोगों ने बाईबैक कर लिया एक अच्छे प्राइस से, जिसमें कि शेयर होल्डर्स का नुकसान नहीं हुआ, बट आज के दिन के प्राइस के हिसाब से तो नुकसान हो ही गया उसके, उस समय का अगर आप देखेंगे 264-280 के रूप में। चौथा मेथड है बाईबैक करने का, वो है स्प्लिट ऑफ शेयर्स, मैक्सिमाइजेशन ऑफ वेल्थ के लिए स्प्लिट ऑफ शेयर। आप बहुत हाई प्राइस का जब शेयर होता है तो आप छोटे छोटे इन्वेस्टर नहीं खरीद सकते हैं, अगर 10,000-15,000 अगर MRF का अगर टायर खरीदना हो जो 1 लाख से ऊपर है, आप एक शेयर खरीदने के लिए 1 लाख रुपये लगेगा,
लेकिन अगर स्प्लिट कर देंगे, अगर 10 रुपया के फेस वैल्यू के शेयर्स को 1 रुपीज़ में कर देंगे तो आप देखिएगा ऑटोमेटिक 10 से डिवाइड कर दीजिए तो प्राइस में आ जाएगा। एफोर्डेबिलिटी टू शेयर होल्डर्स, कंपनी एक्ट सेक्शन 63 बोलती है कि पावर है बोर्ड को स्प्लिट करने का, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में होना चाहिए क्लोज की स्प्लिट बोनस और डिविडेंड देने के लिए आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन होना चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन को चेंज कीजिए। बाद बाकी लिस्टेड कंपनी है तो आरएसओ में फाइलिंग सेबी गाइडलाइंस फॉलो करना है, सारे चीज़ हम लोग करते हैं। बट डीपम गाइडलाइंस में बोला गया है कि आप स्प्लिट कब करना जरूरी होता है, जब आपका शेयर प्राइस फेस वैल्यू का 10 टाइम्स हो गया, जैसे कोल इंडिया का 10 रुपया का प्राइस है, अगर 50 टाइम्स हो गया तो 500 रुपया कल का जो प्राइस था, तो कोल इंडिया मैनेजमेंट चाहे तो स्प्लिट पर सोच सकती है क्योंकि 50 टाइम्स हुआ। लेकिन एक और क्लोज है कि बुक वैल्यू का भी 50% होना चाहिए। मेरा बुक वैल्यू अभी है 134 को 50 गुना करेंगे तो 650 रुपया, कभी भी 650 नहीं आया। तो दीज आर द क्राइटेरिया जो हमें पूरा करना पड़ता है एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के लिए, क्योंकि हम लोग को कंपनी एक्ट का भी फॉलो करना है, रूल्स रेगुलेशन, इनकम टैक्स को भी ध्यान में रखना है और दीपम गाइडलाइंस। आप देखेंगे कि बाईबैक सब्सिडरी का और कोल इंडिया का बाईबैक 2019 के बाद बंद हो गया, 2020 में प्रमोद अग्रवाल साहब चेयरमैन आए थे तो बहुत लंबा डिस्कशन हुआ, हम लोग उनके साथ भी दीपम में भी गए थे कि हम लोग बाईबैक करना क्यों नहीं चाहते हैं। बाईबैक में टैक्सेशन का जो रूल है कि 2020 से 19 से पहले क्या था कि अनलिस्टेड कंपनी ही को ही 20% प्लस सरचार्ज 23.56% का टैक्स देना पड़ता था, पर 2019 में चेंजेज हो गया, लिस्टेड कंपनी और अनलिस्टेड दोनों कंपनी को देना पड़ेगा टैक्स। और वो टैक्स कोल इंडिया में एक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है कि हम लोग होल्डिंग कंपनी है, सब्सिडी कंपनी है, पहले सब्सिडी कंपनी बाईबैक करती, वो पैसा हमको मिलता है, फिर हम बाईबैक करते हैं, तो डबल ईयर सिस्टम होने की वजह से हमको दो बार टैक्स देना पड़ेगा, एक सब्सिडी कंपनी को भी एक हमें भी देना पड़ेगा। तो 23 समझिए तो 100 रुपया है आपके पास तो 46 रुपया तो टैक्स में चला गया, तो शेयर होल्डर्स के लिए क्या बचा, सिर्फ 54 रुपीज। तो हम लोगों ने यही पॉलिसी डिसीजन लिया है कि हम 100 रुपया इन्वेस्टर को देंगे, सरकार को देंगे, वो ज़्यादा फायदेमंद रहेगा सिवाय टैक्स देने का। तो ये टैक्स पॉलिसी भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है देखने के लिए। मैं CBO साहब को जो प्रेरणा स्रोत भी है और आज ने प्रेरणादायक संबोधन भी किया, बहुत भावनात्मक संबोधन, प्लस आज सर आपने जो फाइनेंस के कुछ कमियां के साथ साथ जो फाइनेंस का मनोबल बढ़ाया उसके लिए सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अल्प शब्दों में, मैं चाहता तो मैं 2 घंटा इस एक सेक्शन वाइज बोल सकता था, बट मैं चाहूँगा कि विकास बंका साहब से आज आप लोग सुने GST पे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और GST एक पैरामीटर कहा गया था इकोनॉमी का, जब 1 लाख करोड़ कलेक्शन हुआ जी एक महीना में तो बला कि नहीं हुआ, 1 लाख करोड़ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक मंथ में कलेक्शन किया, दैट मीन्स कि इकोनॉमी इज ग्रोइंग। अभी 1,50,000 करोड़ से ऊपर हम लोग चले गए हैं, तो वी आर वेटिंग फॉर 2 लाख GST कलेक्शन, जिस दिन 2 लाख होगा दैट मीन्स कि हमारा इकोनॉमी ग्रोइंग स्टेज में। थैंक यू वंस अगेन। थैंक यू सो मच सर फॉर अ वेरी ब्रीफ एंड एक्यूरेट सेशन फुल ऑफ ऑल द वैलिड पॉइंट्स। मैं नाउ रिक्वेस्ट श्री आशुतोष कुमार सर, चीफ मैनेजर फाइनेंस CIL, टू गिव अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ अ गेस्ट स्पीकर CA विकास कुमार बंका सर। थैंक यू अपूर्वा। नेक्स्ट टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एनी ऑर्गेनाइजेशन एंड फॉर कोल इंडिया एज वेल एंड फॉर द ऑल डिसिप्लिन, फाइनेंस एंड अदर डिसिप्लिन टू, बिकॉज दे हैव टू डील विद द एस्टिमेट्स एंड द फाइनलाइजेशन ऑफ टेंडर्स, दैट इज GST ऑन कोल। एंड इक्वली इंपॉर्टेंट आवर गेस्ट स्पीकर टूडे इज श्री विकास कुमार बंका, हु इज अ प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट। He has over 24 years of experience in the field of audit, direct and indirect taxation, and his core expertise lies in analyzing legal provisions from a practical procedures. He provides consultancy to various business houses on a wide range of issues. He is the co-author of Practical Guide to GST Compliances, published by Taxman Delhi. He has
actively contributed in the preparation of revised technical guide on GST annual return, guidance note on accounting treatment on GST, vetting of published background material on GST, and guidance note to bank branch audit. He is a regular speaker on various GST related topics like annual return, audit, ITC, refund, and so on at different forums like EIRC, CIRC, NIRC, and its branches and chapters, ACAEI, DTPA, VIPCA Study Circle. From this introduction, we all have come to know that he has very, very vast experience on this topic, and hopefully we will immensely benefit through his address. Welcome, sir, for your address. एज ए स्पीकर बाहर क्यों बोलने जाते हैं, घर में बोलने नहीं मिलता है, तो आप देख लीजिए मैं गेट बंद करा के 5 घंटा बोलूंगा फिर मैं, तो लेट्स कोऑपरेट विथ अस मी एंड स्टार्ट. एट द वेरी आउटसेट आई वुड लाइक टू थैंक कोल इंडिया फैमिली, फिनेंस डिपार्टमेंट कोल इंडिया, इट्स सब्सिडरी, फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी टू डिस्कस टूडेज टॉपिक जीएसटी ऑन कोल. थैंक यू सर, थैंक यू फॉर इन्वाइटिंग. मेहता साहब बोल रहे थे कि मैं इनको चाचा बुलाऊंगा. सर क्या करें, 20 बरस के लगते हैं, ये क्रिकेट खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, तो हम लोग इनको जब भी इनको सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे देखते हैं तो बड़ा मतलब इन्फिनिट कॉम्प्लेक्स होता है कि इतने इस एज में 75 हो गया ना सर, आपका कितना हो गया? सर ये छिपा रहे हैं ये जिनकी 75 के आसपास है, बट ही इज़ लुकिंग लाइक 20 ईयर्स ओल्ड. तो इसलिए मैं इनको अंकल बोलना चाहता था, लेकिन चलिए नहीं बोलूँगा सर, मैं आपका छोटा भाई बोला रहना चाहता हूँ. थैंक यू सर, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी. साहब ने बताया, त्रिपाठी साहब ने बताया मेरे को कि भाई विकास जी आए हैं तो कोल इंडिया में विकास हुआ है. तो सर आई ट्राई टू शेयर, सर 2 साल के डेटाज को शेयर कर रहे थे कि 2 साल में कोल इंडिया का प्रॉफिट ऑलमोस्ट डबल हो गया, शेयर प्राइस भी डबल हो गया, एवरीथिंग इज डबल. सर 14/3/22 को फर्स्ट टाइम मैं कोल इंडिया में आया था, इन्होंने इन्वेस्ट किया था, एंड एट द एज ऑफ 47 आपने 45 ईयर्स तक कभी विकास को याद ही नहीं किया था. 45 वर्ष तक आपने याद नहीं किया, 46 ईयर्स में आपने याद किया, तो जब विकास आएगा तो विकास होगा ना सर. थैंक यू सर, थैंक यू अगेन फॉर इन्वाइटिंग मी. साहब ने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई, अध्यात्म की बात बताई, सैराना अंदाज में कुछ शेर व शायरी भी शेयर किया हम लोगों के साथ में. तो सर उसी लाइन को मैं कंटिन्यू करते हुए आई वुड लाइक टू शेयर वन शायरी विथ यू. सर कुछ बोला नहीं आप लोगों ने, करूँ तो कहाँ बोले सर आप लोग. थैंक यू. जिनके आते थे ना जवाब, जिनके आते थे ना जवाब, उनके सलाम आने लगे. जिनके आते थे ना जवाब, उनके सलाम आने लगे. जरा सा वक्त क्या बदला, मेरे नीम के पेड़ में आम आने लगे. सर कोल इंडिया की प्रॉफिट 2 साल में इतनी अच्छी हो गई कि 1 तारीख को पीएम ऑफिस से आपके लिए मेल आना पड़ा, मैसेज आना पड़ा उनको. थैंक यू सर, एंड आई विश कोल इंडिया टू गेट द प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, शेयर होल्डर मैक्सिमाइजेशन इन अपकमिंग ईयर्स. लेट अस कम बैक टू आवर टॉपिक जीएसटी. आप लोगों को कितने लोगों को लगता है कि जीएसटी बहुत टफ है? खाली रिंकू जी को लगता है कि जीएसटी बहुत टफ है, बाकी सबको लगता है जीएसटी बहुत ईजी है. हाँ जी, आपको भी बहुत टफ लगता है? सर मैं आपको बताऊं, अगर अपने टफेस्ट कोर्स की तरफ अगर ध्यान देना तो 3rd रैंक पे डकवर्थ लुईस है. क्रिकेट का जो डकवर्थ लुईस मेथड है ना, वो आज तक किसी को समझ में नहीं आया. 2nd रैंक पे जीएसटी है,
फर्स्ट में बताऊंगा नहीं, ऑल ऑफ यू आर मैरिड पर्सन यू नो, मेरे को बताने की जरूरत ही नहीं, वो ऑलवेज टॉप पे ही है। मिसेस का मूड तो कभी किसी को समझ में ही नहीं आया। माई डियर फ्रेंड्स, वेन यू आर टॉकिंग अबाउट द जीएसटी इन माई व्यू, आफ्टर लर्निंग सिंस लास्ट 8 to 10 years, ऑलरेडी इट हैज कम्प्लीटेड 7 years ऑन 1st of July itself. Now GST is of 7 years 9 days total age. हम लोग 8-9 साल से GST को पढ़ रहे हैं, and we compare with the earlier law and GST. Teething problem start में हुई थी, no doubt about it. उसके बाद मेरे को लगता है it is the most beautiful law implemented in India. जहाँ पे हमारे इतनी डाइवर्सिटी है इस देश में, इतने स्टेट्स हैं, इतने लोगों की थिंकिंग है, कंजम्पशन बेस्ड टैक्स को डाइजेस्ट करना ये बहुत डिफिकल्ट था। और आई लाइक टू शेयर टू थिंग्स ओवर हियर, हम लोगों का एवरेज कलेक्शन 1.64 करोड़ से क्रॉस कर रहा है मंथली। इट्स ग्रेट अचीवमेंट फॉर आवर कंट्री, नंबर वन। एंड नंबर टू, आज तक जीएसटी काउंसिल में 100% कंसेंट के बिना कोई लॉ इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कभी भी किसी भी प्रोविजंस को फोर्सफुली इम्प्लीमेंट नहीं किया वेयर स्टेट्स आर नॉट एग्री विद द प्रोविजंस। वो लोग उसके फिटमेंट कमिटी बना लेते हैं और उसके थ्रू उनको फिर जस्टिफिकेशन करके देन दे यूज टू इम्प्लीमेंट। इट्स वेरी ब्यूटीफुल लॉ सर। टॉपिक मेरे को दिया गया है रिसेंट डेवलपमेंट इन जीएसटी। रिसेंट मीन्स सर क्या? सर रिसेंट तो 15 मिनट का भी हो सकता है। हम ये आप लोग से बात कर रहे हैं, पता चला 4 सर्कुलर और आ गए, है ना। 22 जून को अपनी काउंसिल मीटिंग हुई। काउंसिल मीटिंग होने के बाद में सर्कुलर नंबर 2007 से लेके 2022 तक एक साथ आ गए, 76 पेज के थे। उसके बाद कल रात में 4 आए हैं। एक दिन पहले एक नोटिफिकेशन आया 43 पेजेस का, जो रूल्स को अमेंड कर रहे हैं। तो किसको सुनना चाहेंगे सर आप, वो 76 पेज वाले को, 43 पेज वालों को, या 4 पेज वालों को? सभी को सुनना चाहेंगे? तब गेट वेट बंद करवा दीजिए, जाना नहीं होगा किसी को। दिस इज द लिस्ट ऑफ सर्कुलर्स माय डियर फ्रेंड्स, एंड आउट ऑफ दीज सर्कुलर्स विच लैंग्वेज यू प्रिफर सर, वेदर हिंदी, इंग्लिश, मारवाड़ी, भोजपुरी और कॉकटेल? सर कौन सी लैंग्वेज प्रिफर करेंगे आप लोग? कॉकटेल चलेगा ना सर? कॉकटेल ही बोलता हूँ। कॉकटेल लैंग्वेज का मिक्सिंग है सर, आप जो सोच रहे हैं वो नहीं है, करेक्ट है ना। ये जो रेड पोर्शन में देख रहे हैं ना, दीज आर द इम्पोर्टेंट सर्कुलर्स। एंड बैलेंस जो सर्कुलर्स जो ब्लैक पोर्शन में हैं, वो कोल इंडिया के लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। उधर करना पड़ेगा क्या? आगे चला जाऊं? चेंज होच्छे? बैक कीजिए, स्लाइड बैक कीजिए, बैक बैक बैक। हाँ यस, सर्कुलर नंबर 207 रिडक्शन ऑफ गवर्नमेंट लिटिगेशन। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट सर्कुलर। वी ऑल नोज इन द फर्स्ट 3 ऑफ द जीएसटी सबसे ज्यादा लिटिगेशन, अगर आप जीएसटी में आप बोलेंगे तो 17, 18, 18, 19, 19, 20 में 3 साल का ही था। द रीजन बिहाइंड दिस इज इट वॉज अ टोटली अ न्यू लॉ, एंड फॉर्चुनेटली ऑफिसर्स ऑल्सो नॉट अवेयर अबाउट द जीएसटी ऑन दैट टाइम। मेहता साहब बोल रहे हैं वो तो अभी भी नहीं जानते हैं। एब्सोल्युटली राइट सर,
अभी भी जीएसटी ऑफिसर्स को स्ट्रगल करना पड़ रहा है फॉर द न्यू लॉज बिकॉज दे आर स्टिल लिविंग विद देयर लीगेसी लॉज ऑफ द वैट एंड एक्साइज. वैट के ऑफिसर्स को मैम अगर अपने जाके बात करते हैं ना कि सर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है उसने एक प्रिंटर खरीदा क्या उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा, बोलते नहीं सर नहीं मिलेगा. बोला क्यों, तो ये तो सर्विस में इन्वॉल्व है, गुड्स का क्रेडिट कैसे लेंगे, क्योंकि वैट में तो क्रेडिट मिलता नहीं था. जीएसटी में ऐसा नहीं है, जीएसटी में कोई डिस्टिंक्शन नहीं है फॉर क्रेडिट्स. ईच एंड एवरी क्रेडिट कैन बी टेकन सब्जेक्ट टू सेक्शन 17, सिंपल. ठीक है, अभी इतने सारे जब लिटिगेशन हुए तो गवर्नमेंट ने टेकन अ कॉल कि इन लिटिगेशंस को अपने अपर लेवल पर और मूव आउट नहीं करें. दे हैव फिक्स्ड अ लिमिट अंडर सेक्शन 120 वेयर दी सर्टेन ऑर्डर्स आर नॉट अपीलेबल. तो उन्होंने एक लिमिट बना दी कि अगर ट्राइब्यूनल अगर अपील करनी है तो 20 लाख से ऊपर की अपील में वो करेंगे, 20 लाख से नीचे में नहीं करेंगे. हाई कोर्ट 1 करोड़, सुप्रीम कोर्ट 2 करोड़. सुनने में अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा ना. अब आइए कैच, दिस लिमिट इज सब्जेक्ट टू इश्यूज ऑफ वैल्यूएशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स, रिफंड्स, प्लेस ऑफ सप्लाई एंड एनी अदर इशू. My dear friends, just let me know, then what is the purpose of giving of the limit? इसके अलावा और कोई dispute ही नहीं है, और dispute अगर है भी इनके अलावा तो any other issue में आप cover कर रखे हैं. Still you are giving the open hand to the officers to litigate. Are you getting my point? Yes or no? Sir, आप yes or no नहीं लगेगा, सत्यम होगा कथा जैसा लगेगा, बात करते रहिए. ये सर्टेन अनफॉर्चुनेट क्या है सर, जीएसटी में बोर्ड देना चाहता है कि ये बेनिफिट टैक्स पेयर्स को मिले, बट समटाइम्स दे टाइट देयर हैंड्स. सिंपली उन्होंने जब 20 लाख 1 करोड़ 2 लाख का जब लिमिट बनाया है तो लेट इट बी देयर, उसको आप एक्सेप्शनल में क्यों डाल दे रहे हैं. भाई क्लासिफिकेशन इशू होगा, आप बताइए जीएसटी में क्या इशू होता है, भाई ये ग्लास है कि ये पानी वाला ग्लास है, यही तो झगड़ा होता ना. पानी वाला ग्लास उसका अलग रेट होता है जीएसटी का, कांच का गिलास उसका अलग रेट होगा जीएसटी का. क्योंकि जैसे आपने पानी डाला, नींबू डाल दिया, ये वेवरेज हो जाता है, और वेवरेज होते के साथ में फूड इंडस्ट्री में क्लासिफाई करेगा, 5% रेट हो जाएगा. दिस इज द क्लासिफिकेशन इशू. जीएसटी में क्लासिफिकेशन इशू इतने सारे आने वाले हैं अपकमिंग ईयर्स में जो एक्साइज के जमाने से चले आ रहे हैं. जैसे अपने कोल में कंपनसेशन सेस को लेकर के है, कोल इंडस्ट्री में 400 रुपये का कंपनसेशन सेस लगता है, राइट. ये सेस जब एक पावर प्लांट में जाता है तो इट बिकम्स कॉस्ट फॉर देम, है ना. बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस कर रहा हूं सर. पावर प्लांट वाले कोल बेनिफिकेशन प्लांट मेंटेन नहीं करते हैं, दे यूज टू गेट द जॉब वर्क ऑफ दिस कोल थ्रू द बेनिफिकेशन प्लांट्स. बेनिफिकेशन प्लांट में जब कोल जाता है वहां पे एक डिजिनेटेड पर्सन वो उनसे परसेंटेज वो कोल का बैक कर लेते हैं, बैलेंस का उनके पास छोड़ देते हैं. ये पता है आप लोग को सर, पता है, मैं नहीं सुन पा रहा हूं सर. यस नो, है ना. 72% के आसपास वो पावर प्लांट वाले ले लेते हैं, 20-22% 25% उन लोगों का जो परसेंटेज है वहां रह जाता है. अब वो कोल प्रॉपर्टी हो जाती है बेनिफिकेशन प्लांट की, दे यूज टू सेल इट. ठीक है, कोल इंडिया से उन्होंने माल खरीदा नहीं है ये. अब जब वो बेचेंगे तो कंपनसेशन से 400 रुपये क्या फिर से लगाएंगे. मेरी बात समझ में आई सर आप लोग को, जब तक आप समझेंगे नहीं मैं बताता रहूंगा. जिस समय बेनिफिकेशन प्लांट ने कोल को रिटर्न कर लिया एज ए वेस्टेज ऑफ द कोल विच इज नॉट टू बी यूज बाय द पावर प्लांट, अब उसको रीसेल करेंगे तो रील सेल करते समय 400 रुपया क्या कंपनसेशन से फिर से लगाएंगे. ऑब्वियसली नॉट, ये ऑलरेडी 400 करोड़ रुपीज तो कोल इंडिया के थ्रू जमा हो चुका गवर्नमेंट में. डिपार्टमेंट क्रिएट्स ए ह्यूज लिटिगेशन ऑन दिस. व्हाट दे आर सेइंग, नोटिफिकेशन 1/2017 ऑफ द कंपनसेशन से सेज कि सेल ऑफ कोल बाय ए बेनिफिकेशन प्लांट इज सब्जेक्ट टू कंपनसेशन से 400 रुपीज. ठीक है सर, लिटिगेशन जब हुआ तो फिर सर्कुलर इशू हुआ, दे हैव रिमूव द वर्ड बेनिफिकेशन प्लांट, अमेंडमेंट लेके आए उसमें क्लियर किया
कि जिस पे इनपुट टैक्स क्रेडिट फर्स्ट हैंड अगर रिवर्स हो गया है देन कंपनसेंसेस नहीं लगाना है. मीन्स व्हाट? पावर प्लांट वाले को कंपनसेंसेस अपना रिवर्स करना है. तो आपको लगता है कि ये लिख देने से लिटिगेशन खत्म हो जाएगा? कितने लोग मानते हैं कि ये लिख देने से लिटिगेशन खत्म हो जाएगा? सर, डिपार्टमेंट तो बैठा है लिटिगेशन करने के लिए, नहीं तो हमारी ऑफिस कैसे चलेगी? डिपार्टमेंट बोलते हैं भाई साहब यहां लिखा है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट रिवर्स होना चाहिए, देन यू आर नॉट सपोज टू चार्ज द कंपनसेंसेस. नाउ यू प्रूव दैट वेदर द पावर प्लांट हैज रिवर्स द आईटीसी और नॉट. अब उनसे सर्टिफिकेट लेके हम लोग आते हैं, दिखाते हैं कि सर उनका आईटीसी रिवर्सल हो गया तो आप हमको भी छोड़ दीजिए. ये लिटिगेशन 3 से 4 साल तक चला है. इस तरह के मैटर्स जीएसटी में बहुत आने वाले हैं. ये सर्कुलर 207 लिमिट दे रहे हैं इसको. नाउ कमिंग बैक टू सर्कुलर नंबर 209. पे ले जाकर रोक दीजिएगा, तब तक मैं ऐसे ही बोल रहा हूं. 209 इज सर्कुलर रिलेटिंग टू द प्लेस ऑफ सप्लाई. व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ प्लेस ऑफ सप्लाई इन जीएसटी? एनीवन प्लीज, क्यों प्लेस ऑफ सप्लाई जीएसटी में इंपॉर्टेंट है? करेक्ट सर, करेक्ट प्रतीक जी, यस सर, एब्सोल्युटली करेक्ट. माय डियर फ्रेंड्स, जीएसटी लॉ इज बेस्ड ऑन द डेस्टिनेशन बेस्ड कंजम्पशन टैक्स. ये मेरा सेल आउट हुआ, इसका टैक्स का पैसा बी टू सी सप्लाई में, जब लास्ट चेंज जो होती है बी टू सी सप्लाई में, इसका टैक्स का पैसा कौन से स्टेट के पास जाएगा? फॉर दैट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू डिटरमाइन द प्लेस ऑफ सप्लाई. मीन्स वॉट? आईजीएसटी लगना या सीजीएसटी एसजीएसटी लगना, ठीक है ना? आईजीएसटी मीन्स 18% और सीजीएसटी एसजीएसटी मतलब 9+9, ठीक है? नाउ अगेन देयर इज अ बाइफर्केशन ऑफ अंडर द आईजीएसटी एक्ट. सेक्शन 10 and 11 इज फॉर गुड्स एंड 12 and 13 फॉर सर्विसेस, ठीक है ना? तो जब अपने गुड्स की बात करें, अभी सिर्फ गुड्स की बात हो रही है जो सर्कुलर 209 को डील कर रहा है, वहां पे सेक्शन 10(1) clause A, देन सेक्शन 10(1) clause B, दो क्लाउज वहां पे दिए हुए हैं. पहला क्लाउज क्या बोलता है कि गुड्स अगर थोड़ा सा आगे बढ़ाइए, रहने दीजिए, अगर गुड्स डिलीवर हो रहा है किसी भी प्लेस पे तो प्लेस ऑफ सप्लाई वहां होगा. फॉर एग्जाम्पल, आई एम इन कलकत्ता, राइट? आई हैव प्लेस ए ऑर्डर टू ए बॉम्बे कंपनी थ्रू ECO या थ्रू ओवर टेलीफोन या उधर उन लोगों के वेबसाइट पर जाकर के, एंड दैट गुड्स नीड टू बी डिलीवर इन दिल्ली, ठीक है? ऑर्डर प्लेस करने वाला कलकत्ता बैठा है, सप्लायर बॉम्बे बैठा है, माल डिलीवरी होगा दिल्ली, कौन सा टैक्स लगेगा सर? IGST ऑफ विच स्टेट? वेदर बंगाल और दिल्ली? दिल्ली. वाई सो? बिकॉज यू आर सेइंग गुड्स इज मूविंग फ्रॉम महाराष्ट्र टू दिल्ली. नाउ आई एम चेंजिंग माई क्वेश्चन, आई एम ए रजिस्टर्ड पर्सन, देन वॉट? बिल टू शिफ्ट मॉडल, परफेक्टली ऑल राइट, देन वॉट? कोलकाता आएगा, IGST बंगाल, करेक्ट? नाउ माई ड्यूटी टू ट्रांसफर द टैक्स फ्रॉम बंगाल टू दिल्ली, बिकॉज ऑन माई डायरेक्शन सप्लायर है सेंड द गुड्स फ्रॉम महाराष्ट्र टू दिल्ली. ये तो ऑलरेडी था ना लॉ में, कोई कंफ्यूजन नहीं था ना इसमें? इन द प्रीवियस बजट 23 गवर्नमेंट एड इंसर्ट ए क्लाउज सेक्शन 10(1) clause CA. वहां उन्होंने क्लेरिफाई किया कि CA इज अप्लीकेबल ओनली इन केस ऑफ अनरजिस्टर्ड पार्टी. अब ये क्लेरिफिकेशन देखिए कितना मजेदार है. CA से वेयर द सप्लाई ऑफ गुड्स इज मेड टू ए पर्सन अदर देन अ रजिस्टर्ड पर्सन, द प्लेस ऑफ सप्लाई सेल नॉट बी सेंड एनीथिंग कंट्ररी क्लाउज इन कंटेन इन क्लाउज A and B,
बी द लोकेशन एज पर द एड्रेस ऑफ सेड पर्सन इन द इनवॉइस। ठीक है, क्या मीनिंग हुआ सर? इनवॉइस का अगर कलकत्ते का है ना, कलकत्ते का अगर इनवॉइस है, उन्होंने टैक्स कलकत्ते का बनाया तो कलकत्ते का ही टैक्स लगना चाहिए था, यहाँ पे ये कह रहे हैं, है ना? सर्कुलर को समझ में आया कि नहीं भाई साहब, इन्होंने तो लॉ में समथिंग डिफरेंट प्रोविजन बता दिया, विच प्रोविजन इज नॉट मैचिंग विथ जीएसटी ट्रू स्प्रिट। सर अपने लोग ये डिस्टिंक्शन बेस्ड टैक्स की बात करते हैं, इज इट पॉसिबल टू कलेक्ट टू इंप्लीमेंट दिस थ्योरी इन ऑल द टाइम? लॉ इंप्लीमेंटेशन उतना ही अच्छा लगता है जितना प्रैक्टिकल हो। हाउ? आपका एड्रेस सर धनबाद का, अब कलकत्ता बड़ा बाजार में आए, परफ्यूम खरीद लिए, ठीक है, अब परफ्यूम खरीदते समय आपने एड्रेस दे दिया धनबाद का, उसने आईजीएसटी बिल लगा के धनबाद का भेज दिया टैक्स, कंजम्पशन बेस्ड टैक्स होना चाहिए। यह परफ्यूम का डब्बा यहाँ खोलने का नहीं है, उसके वो आपके पीछे पीछे घूमेगा, परफ्यूम का डब्बा यहाँ खोल लिया तो बोलेगा नहीं भैया मैं बिल चेंज करूँगा, बंगाल में ख़त्म हो जाना चाहिए। इज इट पॉसिबल? नहीं हो सकता ना, नहीं हो सकता ना। तो ऑल द टाइम्स लॉ इम्प्लीमेंटेशन टू द एक्सटेंट ऑफ पॉसिबिलिटी हो सकता ना, समथिंग विच इज इम्पॉसिबल नो वन कैन एग्जीक्यूट इट। इन्होंने सर्कुलर के थ्रू क्या किया, उसमें लिख दिया कि इन केस ऑफ अनरजिस्टर्ड पार्टी, जहां पे गुड्स का डिलीवरी होगा वही रेसिपिएंट का एड्रेस डीम्ड माना जाएगा। हम बंगाल के, आधार कार्ड बंगाल का, पैन कार्ड बंगाल का, पासपोर्ट बंगाल का, घर वाले बंगाल के, दिल्ली में खाली एक मेरा दोस्त रहता है जिसको मैंने कोई गिफ्ट भेज दिया बॉम्बे से तो मेरा एड्रेस दिल्ली शिफ्ट कर दिया। दिस इज व्हाट सर्कुलर सेज। माई हम्बल ओपिनियन, माई हम्बल सबमिशन ओवर हियर, देर इज नो रिक्वायरमेंट ऑफ 10(1)(c)(a) एट ऑल, बिकॉज देर इज ऑलरेडी प्रोविजन गिवन इन 10(1)(a) एंड 10(1)(b)। एक बात थोड़ा स्लाइड आगे बढ़ाओ बस। नेक्स्ट 10(1)(b) में देखिए, दोनों स्लाइड कर 10(1)(a) और 10(1)(b) को अगर आप लोग क्रॉस चेक करेंगे तो प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस ऑफ द सच पर्सन इन गिवन इन 10(1)(b), वेयर इज इन 10(1)(a) द वर्ड प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस ऑफ सच पर्सन इज नॉट गिवन। तो दैट मीन्स द बेसिक डिफरेंस बिटवीन 10(1)(a) एंड 10(1)(b) इज रजिस्टर्ड पर्सन एंड अनरजिस्टर्ड पर्सन। व्हाई आई एम सेइंग रजिस्टर्ड पर्सन अनरजिस्टर्ड पर्सन? बिकॉज सेक्शन 2 ब्रैकेट 89 सेज द प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस मीन्स द प्लेस डिक्लेयर्ड बाय द आरटीपी इन हिज रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। अनरजिस्टर्ड पार्टी का तो कभी प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस हो ही नहीं सकता ना, उसके बाद तो सर्टिफिकेट ही नहीं है। तो ए और बी में तो वही डिफरेंस है, तो वो ऑलरेडी तो लॉ में दिया हुआ ही था, तो व्हाई दे हैव इंसर्टेड 10(1)(c)(a) एंड अगेन द क्लेरिफिकेशन? कभी सोचा सर अब क्यों इंसर्ट किए हैं? सर अगर नई सर्कुलर लेके आएंगे तो आप लोग हम लोग को बुलाएंगे क्यों? कन्फ्यूजन नहीं क्रिएट होगा लॉ में तो वाई द चार्टर्ड अकाउंटेंट, वाई द लॉ पीपल, वाई द फाइनेंस डिपार्टमेंट, वी ऑल इट ऑल नीडेड फॉर दिस। ये सर्कुलर इज इन लाइन विद द स्पिरिट ऑफ लॉ है, 10(c)(a) इज नॉट इन स्पिरिट ऑफ द लॉ। सो अल्टीमेटली जो 10(1)(a) जो प्रिवेल करता था वही कंटिन्यू होगा बाई एनी मीन्स। ठीक है ना? नेक्स्ट, बैक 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 211 दो, बैक बैक आप फ्रंट जा रहे हो। बस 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 211 है। यस, एक नेक्स्ट इश्यू था रिगार्डिंग द आरसीएम पेमेंट। 17-18 की ऑडिट्स हुई हैं, 18-19 की ऑडिट हुई हैं, कंटिन्यूसली सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऑडिट कर रहे हैं, स्टेट डिपार्टमेंट ऑडिट कर रहे हैं। ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द ऑडिट दे फ्रेम ए चार्ज अगेंस्ट द टैक्स पेयर दैट यू हैव नॉट पेड द आरसीएम ऑन अंडर सेक्शन 93 एंड 94 बोथ, यू प्लीज पे द आरसीएम राइट नाउ। वेरी गुड, पे कर दिया,
कैसे पे कराते हैं, DRC 03 से पे करा लिए, उसका क्रेडिट का क्या होगा सर, उसका ITC मिलेगा या नहीं मिलेगा? सर यस सर नो, आधे लोग नो बोल दो, आधे लोग यस हो दो, किसी का तो सही होगा, मिलेगा। आप बोर्ड के आदमी लग रहे हो, हमको डिपार्टमेंट के नहीं लग रहे हो। डिपार्टमेंट बोल रहा है कि 17-18 का क्रेडिट लेने का टाइम या 18-19 का क्रेडिट लेने का टाइम सितंबर या नवंबर, 30 नवंबर के बाद में आपको ले नहीं दे पाएंगे आप। माय डियर फ्रेंड्स, इज टोटली फॉल्ट फ्रॉम द साइड ऑफ द डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स। व्हाई सो? इन केस ऑफ RCM पेमेंट, यू आर एलिजिबल टू गेट द क्रेडिट ओनली व्हेन यू आर मेकिंग द पेमेंट टू द गवर्नमेंट पॉकेट। यू हैव नॉट मेड द पेमेंट। इफ यू हैव नॉट मेड द पेमेंट, हाउ कैन यू गेट द क्रेडिट? करेक्ट। इनपुट टैक्स क्रेडिट का सेक्शन 16 है। सेक्शन 16 में चार पार्ट हैं, 1, 2, 3, 4। सेक्शन 16(2) जो ऑरिजिनली आया था उसमें अगेन चार पार्ट थे, 1, 2, 3, 4, ABC, 16(2)ABCD, राइट। पहला क्या था? इनवॉइस होना चाहिए। दूसरा क्या था? गुड्स रिसीव होना चाहिए। तीसरा क्या है? पेमेंट टू द गवर्नमेंट टैक्स होना चाहिए। डी क्या है? रिटर्न लगना चाहिए। ये चार कंडीशन डाले थे। उसके बाद दो और आ गए, 16(2)AA, 16(2)BA, दो और आ गए। मैं उस पर डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, दैट इज नॉट आवर सब्जेक्ट मैटर राइट नाउ। तो ये जो सी क्लाउज है, सेक्शन 2C, इफ आई एम नॉट कंप्लाइंग 16(2)C, कैन आई कंप्लाई सेक्शन 16(4), विच इज द क्वेश्चन ओवर हियर इज, कि जब आपका रिटर्न, आपने क्रेडिट ही नहीं लिया, पेमेंट ही नहीं किया टैक्स का, तो 16(4) का टाइम लिमिट अप्लाई होना चाहिए। बिकॉज 16(2) स्टार्ट विद द नॉट विथ स्टैंडिंग एनीथिंग कंटेंट इन दिस सेक्शन, तो 16(2) ओवरराइड 16(4). अनटिल अनलेस यू आर नॉट कंप्लीटिंग 16(2), 16(4) शुड नॉट बी कम इन टू द पिक्चर। ये तो लॉ में ही लिखा हुआ है। डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स को लिटिगेट कर रहे थे। सर ये डिपार्टमेंट वाले भी तो जो हैं सो हैं, बोर्ड वाले भी कम नहीं हैं। इस सर्कुलर में क्या लिखा? क्रेडिट तो आपको मिल जाएगा, बिकॉज यू आर रिक्वायर्ड टू रेज अ सेल्फ इनवॉइस इन केस ऑफ सेल्फ अनरजिस्टर्ड पर्सन अंडर सेक्शन 31 सबसेक्शन 3 क्लाउज F, और उस सेल्फ इनवॉइस के बेस पे, बिकॉज इट इज अ ओनली डॉक्यूमेंट ऑन विच यू आर गोइंग टू गेट द क्रेडिट अंडर रूल 36 सबरूल 1, तो आप सेल्फ इनवॉइस तो आज बनाओगे ना, आज पेमेंट कर रहे हो, आप क्रेडिट ले लो, ऐसा उन्होंने कह दिया सर्कुलर में। क्रेडिट लेने मना नहीं किया। ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। क्या कहते हैं सुनिए आगे। नाउ दे आर सेइंग कि भाई क्रेडिट तो आप ले लो, आई एम नॉट ऑब्जेक्टिंग, इंटरेस्ट देना पड़ेगा अंडर सेक्शन 50(1), दैट इज 18% फ्रॉम द डेट ऑफ द ओरिजिनल इनवॉइस। मेहता साहब अभी खत्म नहीं हुआ है, और है अभी, इंटरेस्ट के तो हम तैयार थे ही। नाउ दे आर सेइंग अंडर सेक्शन 122 यू हैव टू पे द पेनाल्टी। भाई साहब हाथ जोड़ते हैं, नहीं चाहिए क्रेडिट। आप सोचिए 100% ऑफ द टैक्स का पेनाल्टी भरूं अंडर सेक्शन 122 में, और 18-19 का अगर मामला है तो 18% से लेके 6% का जोड़ दो सर, 100% वो लग गए, तो 100 देंगे नहीं, 300 लेके चले जाएंगे। बट माय डियर फ्रेंड, इफ यू गो थ्रू सेक्शन 122, लिटरल मीनिंग में एकदम क्लियर लिखा हुआ है कि पेनाल्टी कैन बी इम्पोज ओनली वेयर द टैक्स इवेडेड। इफ देयर इज नो टैक्स इवेजन, सेक्शन 120 कैनॉट बी इम्पोज। तो मैंने टैक्स कहां सर, मैंने टैक्स इवेजन किया है? मैं अगर पे करता मेरे को क्रेडिट मिलता, ये तो रेवेन्यू न्यूट्रल है, तो मैंने तो टैक्स ही पे नहीं किया। जब टैक्स पे नहीं किया, क्रेडिट भी नहीं लिया, तो क्या चोरी किया सर मैंने? सर क्या बोले? RCM टैक्स नहीं दें सर, आपके हिसाब से डिपार्टमेंट नहीं चलेगा। डिपार्टमेंट क्या बोलेगा? पहले तो टैक्स जमा कराओ, फिर हम देखते हैं। टैक्स निकाल लिया, फिर बोलेगा सर ऊपर से फाइल नहीं छूट रही है, इंटरेस्ट भी जमा कराओ। आहिस्ता आहिस्ता करके आपको झटका देंगे, इंटरेस्ट जमा करा लेंगे, उसके बाद आहिस्ता से 122 का नोटिस भेज देंगे। दिस सर्कुलर नीड टू बी अमेंडेड, बिकॉज इन द ट्रू स्पिरिट ऑफ द लॉ, इफ आई एम पेइंग टैक्स राइट नाउ on deduction, although on the deduction of the department, and I am going to get the input tax credit right now, then it is not the matter of section 122. There is no tax evasion at all. Ye amendment, dekhiye, shayad kabhi aap log bataye government ko jaake to shayad mil jaye relief logon ko. Aur isme MSME sector hi hit hoga.
क्योंकि उनके पास में ये देखिए आज इतने सारे जो अमेंडमेंट्स आते हैं, इतने सारे लॉ में चेंजेज आते हैं, दे कांट अफर्ड सर्विसेज ऑफ पीपल लाइक इंटेलिजेंट पर्सन लाइक यू. तो उनके यहाँ पे इस तरह से मिस्टेक्स मिलेगी, ऑडिट में सारे पॉइंट्स आएंगे, 150,000-2,000,000 रुपये का उनको लगना है. ठीक है ना? एनी क्वेरी रिलेटेड टू दिस? कोई भी क्वेरी है तो प्लीज कर लीजिए. अगर आप लोग देखिए, जब क्वेरी दो क्वेश्चन में नहीं आती सर, या तो मैं बढ़िया से समझा नहीं पाया तो आप लोग पूछोगे नहीं, या पूरा ही समझ गए हो तो दोनों ही केस में क्वेरी नहीं आती है. आप लोग शांति से बैठे हो, इसके मतलब दूसरा ही केस ठीक लग रहा है, बढ़िया से समझा पा रहा हूं. नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट नेक्स्ट 212 212. आप बैक जा रहे हो, आप बैक जा रहे हो सर. 212 212. सर्कुलर नंबर 212. ये सारे 26 जून के, इसलिए मैं बार बार डेट्स नहीं बोल रहा हूं. ये क्या प्रॉब्लम हुई? सेक्शन 34(2). अच्छा, आप लोग आर यू अवेयर व्हाई द सर्कुलर इज इशूड बाय द डिपार्टमेंट? क्यों सर्कुलर इशू करते हैं? नो सर, सर, सर्कुलर्स आर ऑलवेज इन द नेचर ऑफ क्लेरिफिकेशन. द अमेंडमेंट्स विच रिक्वायर इन द एक्ट, इट नीड टू बी पास्ड फ्रॉम द पार्लियामेंट्स ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द काउंसिल. बट द सर्कुलर ओनली इशूड ऑन द बेसिस ऑफ एग्जिस्टिंग लॉ, जस्ट टू क्लेरिफाई द डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स एंड टैक्स पेयर्स. तो ये लॉ में कोई चेंजेस नहीं लाए इनके थ्रू सर्कुलर, लेकिन वो अलग बात है कि जीएसटी में सर बहुत कुछ चलता है. हम लोग सर त्रिपाठी साहब, जब हम लोग सीए कर रहे थे तो हम लोग को ये सिखाया गया था कि सबसे ऊपर पार्लियामेंट्री लॉ है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, देन एक्ट, देन रूल्स, देन नोटिफिकेशंस, देन सर्कुलर्स. सर्कुलर्स ऑलवेज आर बाइंडिंग टू द डिपार्टमेंट, नॉट द टैक्स पेयर, बिकॉज इट इज ए क्लेरिफिकेटरी नेचर. इट सर्व टू द डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स एंड वी आर फ्री टू एक्सेप्ट द सर्कुलर्स एंड वी कैन लिटिगेट ऑल्सो. जीएसटी में ब्यूटीफुल क्या है सर? सबसे ऊपर है जीएसटी पोर्टल. उसने अगर मना कर दिया कि ये क्रेडिट आप ना ही ले पाएंगे तो एक्ट गया बिल्कुल ठीक. कहा मैंने नहीं, कहा आपने कह दिया. एक्ट से कोई मतलब नहीं रहेगा अगर पोर्टल ब्लॉक कर दिया आपकी क्रेडिट, बस गया. ऑफिसर को कितनी आप मिन्नतें कर लो साहब, वो बोलेंगे देखिए पोर्टल नहीं दिया तो मेरे पास कोई मैकेनिज्म है कुछ करने का? मैं तो कुछ नहीं कर सकता, आप कोर्ट चले जाइए. अब बताइए 1.5 लाख रुपये का मैटर के लिए विकास बंका को हायर करेगा, वो 5 लाख का बिल छोड़ देगा, तो बेटर क्या समझ में आता कि चलो भैया 1.5 लाख देके यहीं पे खत्म करो. पोर्टल सबसे ऊपर है वहां पे. बोर्ड सर्कुलर के थ्रू एक्ट भी अमेंड कर देते हैं, जैसे अभी आपने देखा 10(1)(c)(a) वगैरह में उसको कॉन्ट्राडिक्टी टू लॉ कर दिया. अब जब इंडस्ट्री से जब ऑब्जेक्शन जाएगा, प्रोफेशनल बॉडी से जब ऑब्जेक्शन जाएगा, देन दे वी रेटिफाई. अच्छा अच्छा था, ठीक है अभी कर देते, कोई बात नहीं है. तो इस तरह से जीएसटी लॉ चल रहा है एंड वी लव इट. इसी तरह से चलता रहना चाहिए, समझ में नहीं आना चाहिए किसी को, क्योंकि अल्टीमेटली ना तो वो 3 से फिर 4-5 से फिर उसकी ग्रेडिंग गिरी जाएगी ना. अभी तो 3 पे है ना, वो बताया था ना मैंने, 3 पे बताया था कि 2 पे बताया था, जीएसटी लॉ कितना 2 पे है ना. देखिए चावला साहब को ठीक से याद है कि 2 पे है, तो वो की ग्रेडिंग गिर जाएगी. तो समझ में नहीं आना चाहिए, ऐसे ही रहना चाहिए. और टॉप पे तो वही रहना, टॉप पे चेंज नहीं हो सकता, ठीक है ना. सर्कुलर 212 में क्या हुआ? मैंने माल बेचा, माल बेच के डेफिशिएंसी इन सर्विस या डेफिशिएंसी इन गुड्स है, देन आई यूज टू रिड्यूस द वैल्यू थ्रू द क्रेडिट नोट अंडर सेक्शन 34(2), राइट? दैट मीन्स आई विल रिड्यूस माई आउटपुट टैक्स. करस्पॉन्डिंगली रेसिपिएंट नीड टू रिड्यूस हिज इनपुट टैक्स. माई आउटपुट टैक्स विल बी एक्सेप्टेड बाई द डिपार्टमेंट एज ए रिडक्शन ओनली वेन द रेसिपियंट विल रिड्यूस देयर इनपुट टैक्स क्रेडिट. अब क्या ये आपके हाथ में है सर? आपने क्रेडिट नोट दे दिया, दे करके क्या उसके दुकान पर जाकर बैठ जाएंगे, भाई तू तेरा रिटर्न लगा और ITC कम कर तब हम अपना आउटपुट घटाएंगे? ये पॉसिबल है प्रैक्टिकली? नॉट एट ऑल. यू हैव ऑलरेडी इंटीमेटेड टू द डिपार्टमेंट
कि भैया क्रेडिट नोट मैंने दिया है तुम उसका ITC रिवर्स तुम करवा ले क्योंकि उसके GST या 2A में क्रेडिट नोट को माइनस करके आ रहा है. नो, ऑल लाइबिलिटी लाइज ऑन यू विद इन द मीनिंग ऑफ सेक्शन 155 ऑफ द CGST एक्ट, कॉरस्पॉन्डिंगली SGST एक्ट. 155 क्या बोलता है, आपको इनपुट टेस्ट क्रेडिट लेना है तो आप प्रूफ करिए आपको मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए. एट द सेम टाइम डिपार्टमेंट फोर्सिंग अस तो भाई आप वेरीफाई कर लीजिए, अगर उसने ITC रिड्यूस किया तो आपको आउटपुट टैक्स रिड्यूस करने देंगे आपको. ये एक RTP लोगों ने सब टैक्स पेयर्स ने सब कंप्लेन किया, इट इज बियॉन्ड आवर कैपेबिलिटी टू वेरीफाई ऑल दिस थिंग्स. देन दे कम अप विद द सर्कुलर नंबर 212. यहाँ सर कॉस्ट अकाउंटेंट एंड चार्टर्ड अकाउंटेंट होंगे आई थिंक मैक्सिमम, ठीक है ना. ये अपॉर्चुनिटी है उनके लिए. डिपार्टमेंट कहता है कि जहाँ पे 5 लाख रुपए से नीचे का अमाउंट है वहाँ रेसिपिएंट से एक सर्टिफिकेट ला दो कि उसने ITC रिसीव रिवर्स किया है, देन दे विल अलाउ द आउटपुट टैक्स क्रेडिट. अगर 5 लाख से ज़्यादा है एक पर्टिकुलर पार्टी का, देन CA या CMA की सर्टिफिकेट ला दो विथ UDIN कि हाँ रेसिपिएंट ने ITC रिवर्स किया है. अब ये देखिए साहब चैलेंजिंग कितना है. जब टैक्स पेयर सर्टिफिकेट मिलना है तब तो मिल जाएगा, क्योंकि मैंने जब आपको 100 रुपए का बिल किया था सर, फिर बाद में 10 रुपए का क्रेडिट नोट दिया, तो नेचुरली आपसे 10 रुपए का पेमेंट भी कम लिया होगा. आपने 10 रुपए का पेमेंट भी कम दिया होगा मेरे को. ये वेरिफिकेशन तो लेजर की कॉपी से हो जाएगा. नहीं, अगर आपने जो इनपुट टेस्ट क्रेडिट आपके 3B में जो क्लेम किया है वहां पे इनवॉइस वेज का कोई डिटेल है ही नहीं. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? देर इज नो डिटेल, नो शेड्यूल गिवेन इन GST या 3B कि आपने किस किस इनवॉइस का क्रेडिट लिया है. देन वॉट विल द मैकेनिज्म टू गेट द सर्टिफिकेट बाई ए चार्टर्ड अकाउंटेंट और ए कॉस्ट अकाउंटेंट कि हाँ उसने ITC रिवर्स कर दिया. जस्ट थिंक ऑफ दैट. अब आप क्या करिए सर, 3B का पूरा टोटल इनपुट टैक्स क्रेडिट जो पूरा साल लिया है बंदे ने उसको लीजिए, उसमें प्लस माइनस कीजिए जो आगे साल का था इस साल लिया उसको हटाइए, जो इस साल का था आगे साल कैरी फॉरवर्ड किया उसको हटाइए, वो दिखा कि भैया इस साल का है खाली, उसके बाद उसके बुक से मिलाइए. अब बुक से मिला करके फिर देखिए कि हाँ उसमें ये वाला क्रेडिट नोट को माइनस किया या नहीं किया. कुछ समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं गवर्नमेंट? दिस इज द ड्यूटी ऑफ द डिपार्टमेंट, नॉट ए प्रोफेशनल्स, बिकॉज द सप्लायर हैज ऑलरेडी इंटीमेटेड टू द डिपार्टमेंटल पोर्टल कि दैट द ITC आई एम गोइंग टू रिड्यूस माई आउटपुट टैक्स क्रेडिट एंड हीज ITC नीड टू बी रिड्यूस्ड. क्यों नहीं वो लोग खुद करते हैं? वो तो पोर्टल में इंटीमेट कर दिया ना, आप आउटपुट टैक्स मेरे से लिए ना, कैसे लिए? मेरे GSTR1 में गया, 3B में गया, उसके 2B में आया, उसको मिल रहा है ना. अब चूंकि डिपार्टमेंट से मतलब गवर्नमेंट को से आपको कलेक्शन करना है तो ये लाइबिलिटी आपके ऊपर दे दी. समझ मारा? एग्रीड? मेरे फ्रेंड बोलते हैं कि विकास तुमको प्रॉब्लम है कि भाई ये सर्टिफिकेट क्यों मांग रहा है, वो सर्टिफिकेट क्यों मांग रहा है. यार 5 मिनट लगेगा, सर्टिफिकेट बना के दे दो, क्रेडिट ले लो. कौन सा ऑफिसर समझता है और कौन सा ऑफिसर उसको वेरीफाई करने जाएगा? सर डिस्प्यूट तो छोड़ दीजिए, वो उनको फॉर्मेट भी नहीं पता है और उनको जाके पूछेंगे सेक्शन 34(2) क्या है तो लो सर आप ही बता दीजिए ना, कौन किताब खोलेगा. और जब तक इस तरह के ऑफिसर रहेंगे हम लोग के लिए अच्छा ही है. नेक्स्ट स्लाइड. नेक्स्ट बैक. दिस इज द जीस्ट ऑफ द सर्कुलर्स रिसेंटली जो आए थे. इसमें किसी के कोई क्वेश्चन हो, ऑब्जेक्शन हो बता सकते हैं, नहीं तो आई विल थिंक कि मैंने बहुत अच्छे से बताया है. ठीक है ना, आगे बढ़ूं. रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म. व्हाट इज रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म?
ये तो पता होगा आप लोगों को, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, करेक्ट. मीन्स वॉट, इंस्टीड ऑफ द सप्लायर ऑफ द गुड्स और सर्विसेज, द रेसिपियंट इज लाइबल टू पे द टैक्स ऑन सप्लाई ऑफ गुड्स और सप्लाई ऑफ सर्विस. ठीक है, नेक्स्ट. इसमें चार इशू मेरे को बताया गया था इनमें डील करने के लिए. नंबर वन इज स्पॉन्सर्स ऑफ सर्विस. What is the gap between sponsor service and advertisement? Sponsor service पे तो RCM देना है अपने लोग को. That's two. What is the gap between sponsor service and advertisement? किसको बोलते हैं, दोनों में क्या difference है? Yes, this is the crux. This is the crux. In case of sponsor service, the amount contributed by the company against an specific event, then it is a sponsor service. In the same time, it depends upon the contract between the sponsor recipient and supplier of the service. Correct? वहाँ पे मैं बोल दूँ भाई ठीक है आपको ये इवेंट करना है, ये इवेंट करिए, मेरे को इवेंट से मतलब नहीं है, मेरा वहाँ पे एक बोर्ड लगेगा विकास मंकन एसोसिएट्स का, वो मेरा एडवर्टीजमेंट है, इसके लिए मैं आपको 10,000 रुपये देता हूँ. आई एम नॉट कंसर्न विथ योर इवेंट. तो उस इन दैट केस यू नीड टू रेज योर इन्वॉइस एज ए एडवर्टीजमेंट कॉस्ट. इन्वॉइस इज द इम्पॉर्टेंट फैक्टर ओवर हियर. अगर कोई एसोसिएशन ने कोल इंडिया से स्पॉन्सरशिप लिया है और वो इन्वॉइस में लिख दिया स्पॉन्सरशिप फॉर 50,000, देन दिस इज द सब्जेक्ट मैटर ऑफ रिवर्स चार्ज. करेक्ट. से रिवर्स करता हूँ, उसको आपने बोल दिया भाई स्पॉन्सरशिप नहीं देना है मेरे को, आपके इवेंट में गेट पे मेरे कोल इंडिया का बोर्ड लगेगा, एंड इट विल बी ट्रीटेड एज एडवर्टीजमेंट, सो यू प्लीज रेज द इनवॉइस फॉर द एडवर्टाइजिंग प्लेस, देन इट इज एडवर्टीजमेंट, नो रिवर्स चार्ज. ठीक है ना. इन दैट केस इफ द सप्लायर इज रजिस्टर्ड, देन दे विल चार्ज द टैक्स, यू आर नॉट, यू नीड नॉट टू पे द टैक्स. इफ दे आर अनरजिस्टर्ड, उनको भी नहीं देना है, आपको भी नहीं देना है. क्लियर. सेकेंड इज डायरेक्टर ऑफ द कंपनी और ए बॉडी कॉर्पोरेट. सर सो फार आई अंडरस्टैंड इन कोल इंडिया ओनली द सिटिंग फीस इज सब्जेक्ट टू रिवर्स चार्ज, बिकॉज द सिटिंग फीस यू आर डिडक्टिंग TDS अंडर सेक्शन 194J. सर्कुलर 140 स्पेसिफिकली कवर दिस सिचुएशन. इफ द अमाउंट पेड टू द डायरेक्टर इज सब्जेक्ट मैटर ऑफ सेक्शन 192, देन नो TDS, सॉरी नो रिवर्स चार्ज. Why so? Because this is the Schedule 3 item, employer-employee relation. But in case if it is paid other than 192, then TDS kathega, RCM lagega. Ab yahan pe ek jhamela karte hain, thoda sa. Ek director hai, usne apni ek office laid out kar di ek company mein. Hota hai na, karte hai na. And he is unregistered. Then what? That is unregistered and he actually did not require to take the registration under the GST. My dear friends, Circular 140 does not cover this type of situation. There is a specific provision by virtue of notification number 13. Agar wo office laid out apne kiya for official purpose, then reverse charge mein company ko dena padega, not as a capacity of the director. वो इस एंट्री में कवर नहीं होगा, एंट्री नंबर 6 में नहीं होगा, देर इज सेपरेट एंट्री फॉर दिस. ठीक है. रेसिडेंशियल हाउस, रेसिडेंशियल हाउस अगर कंपनी को लेट आउट कर दिया फॉर रेसिडेंशियल पर्पस, स्टिल डायरेक्टर इज नॉट रजिस्टर्ड, देन देर इज नो RCM. मजा आ रहा है GST पढ़ के, मजा आ रहा है सर. हाँ मेहता साहब बोले ऊपर से जा रहा है सर. ये मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग जिस तरह से प्रोविजन ड्राफ्ट किए जा रहे हैं ना, इसको मतलब जब तक 4 बार नहीं पढ़ते ना, हम लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं. नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड. हेलो सिक्योरिटी सर. यस सर. इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को अगर कोई रिइंबर्समेंट करता है उस पे आरसीएम कवर्ड होगा क्या सर? व्हाट डू यू मीन बाय रिइंबर्समेंट?
any expenses they incurred and they submit the bill. Whether bill was raised in the name of the company? No, sir, you have to be specific. Like they take you please follow rule number 33. Okay. Theek hai? Reimburse. Yes, yes. Sir, thank you, sir. Rule 33 says, reimbursement ka meaning kya sir, wo pehle clear karta hu main aapko. डायरेक्टर जब भी सबमिट कर रहे हैं कंपनी को, या एम्प्लॉय सबमिट कर रहे हैं, या चार्टर्ड अकाउंटेंट सबमिट कर रहे हैं एज एन एक्सपेंडिचर, वहां पे तीन एलिमेंट इंपॉर्टेंट है. प्रॉफिट नहीं होना चाहिए उसमें, नंबर वन. नंबर टू, इनवॉइस इन द नेम ऑफ द कंपनी होना चाहिए. वॉइस हो, वहां पे बोला है एक लाइन में कि देर इज नो इंटेंट टू होल्ड द टाइटल ऑफ द गुड्स और सर्विसेस, और नॉट होल्ड द टाइटल ऑफ द गुड्स. अगर इनवॉइस मेरे नाम पे आ गया, मतलब अदर देन कंपनी के नाम पे, डायरेक्टर नाम पे आ गया, तो टाइटल मेरे पास आ गया, इन दैट केस इट इज नॉट रिइंबर्समेंट. करेक्ट है? नाउ डायरेक्टर ने वो बिल रिइंबर्समेंट किस लिए लिया, अंडर विच कैपेसिटी? सर सपोज दैट वो ऑफिस मीटिंग के लिए आ रहे हैं और एक कैब लेते हैं, कैब का जो बिल उनके उनके नाम पे रेज हुआ, अब वो सबमिट करते हैं. करेक्ट. तो उस पे क्या चार्ज होगा सर? करेक्ट. कैब का जो बिल क्या कंपनी के नाम पे है? अगर कंपनी के नाम पे है तो आरसीएम नहीं आएगा. अगर कंपनी के नाम पे नहीं है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के नाम पे है, तो आरसीएम आएगा. सर वो डिफरेंट आइटम हो गया. और वो नो इन दैट केस देयर इज टू प्रोविजन. प्रोविजन नंबर वन, 12% और 5%. अगर कैब 12% लगा रहा है तब तो रिवर्स चार्ज आया नहीं, तब तो रिवर्स चार्ज आ गया. राइट. राइट नाउ वी आर डिस्कसिंग इन द कॉन्टेस्ट ऑफ द डायरेक्टरशिप. तो डायरेक्टरशिप से इसका रिवर्स चार्ज उससे फ्लो करेगा बिल किसके नाम पे है. और मजे की बात सुन लीजिए सर, रेंट ऑफ कैब का क्रेडिट ब्लॉक है अंडर सेक्शन 17(5) क्लॉज बी. तो आपने अगर रिवर्स चार्ज में पे करना भी पड़ा तो क्रेडिट ब्लॉक हो जाएगा. ठीक है, क्लियर? सिक्योरिटी सर्विस, नेक्स्ट स्लाइड. ये सर्कुलर 130 आया था रिगार्डिंग द सिक्योरिटी सर्विस का, सॉरी रेंटिंग ऑफ मोटर कार का, वो जो आप पूछे हो यहां पे भी मोर और लेस कवर किया है इसको. नेक्स्ट 140 में आपसे डिस्कस कर चुका. नेक्स्ट बैक कीजिए, थोड़ा सा बैक कीजिए, वन स्लाइड. ये मैं डिस्कस कर चुका. सिक्योरिटी सर्विस के तो इटसेल्फ क्लेरिफिकेटरी है नोटिफिकेशन 13 में, नो नीड टू डिस्कस फर्दर. नेक्स्ट आइए, ये मैं डिस्कस कर चुका. हाँ, रिटर्न कंप्लायंस, चेंजिंग द गियर ऑफ द व्हीकल. सर्कुलर 170 के बारे में कितने लोगों को पता है? अरे हमको भी नहीं पता है. मोस्ट ऑफ द पर्सन इज नॉट अवेयर अबाउट द सर्कुलर 170. और ये नेक्स्ट पलोथरा है जहां पे लिटिगेशंस होंगे. अभी जो 3B फाइल हो रहा है माय डियर फ्रेंड्स, 3B में टेबल नंबर 4A5 ऑटो फिलअप होके आता है डेटा माइग्रेटिंग थ्रू द GSTR 2B. राइट. ऑलमोस्ट 3B GSTR 1 से टेबल 3 भर के आ जाता है, टेबल 4 से अपना GSTR 2B से पूरा फिलअप होके आ जाता है. मान लीजिए उसमें किसी का क्रेडिट में आ रहा है 5,000 रुपीज. आउट ऑफ विच 5,000, 500 का इनवॉइस भी नहीं है, माल भी नहीं आया, पता नहीं कहां से आ गया ये क्रेडिट. क्या करते हैं अभी? अभी क्या करते हैं 3B में? रिवर्स कर देते हैं. हाउ? नीचे दिखा के. क्यों? ऊपर में घटा दीजिए. अच्छा, छेड़छाड़ नहीं करना है. अच्छा, ये जो आप बोले छेड़छाड़ नहीं करना है, ये किसने कहा है? नहीं मैडम, वही सर्कुलर 170 है, वही सर्कुलर 170 है. ये सर्कुलर 170 जो है ना, ये एक नया पोर्टल पे कर्न को पैदा किया है.
वाई इट इज सो कर्न, कोई लॉ नहीं है इसका, इलेक्ट्रॉनिक रिक्रेडिट रिक्लेम लेजर, ये सुना आप लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक रिक्रेडिट रिक्लेम लेजर, एक नया वहां पे पॉपअप हुआ हुआ है। पोर्टल पे कितने लेजर्स हैं, कैश लेजर, क्रेडिट लेजर, लाइबिलिटी लेजर, राइट। उसके अलावा एक लेजर और है, मैं कर्न इसलिए बोला उसका कोई लॉ नहीं है, आया हुआ ऊपर से, इलेक्ट्रॉनिक रिक्रेडिट रिक्लेम लेजर, वो सर्कुलर 170 से आया है। मैडम आपने क्या किया, आपने 5000 था उसको छेड़छाड़ नहीं किया, 4B, 1 और 2 वहां दो कॉलम है, किस में डालेंगे आप? थोड़ा आगे बढ़िए, एक बार नेक्स्ट, नेक्स्ट आगे बढ़िए, नेक्स्ट, हाँ रुक जाइए, देखिए यहां पे दो कॉलम है, दोनों रेड किया हुआ है, किस में डालेंगे? हाँ जी, टू में, टेम्परेरी रिवर्सल में, क्यों? इनवॉइस आपके पास आया नहीं है, लेकिन 2B में पार्टी का नाम दिख रहा है ना, आप आइडेंटिफाइड कर पा रहे हैं ये क्या चीज का है, करेक्ट। ये जो 500 है ये मोटर कार रिपेयरिंग का है, देन व्हाट? बिल हैज नॉट कम टू यू, यू आर रिवर्सिंग अंडर द टेम्परेरी, बट यू नो यू आर नॉट गोइंग टू गेट द क्रेडिट ऑफ दिस इनवॉइस, बिकॉज दिस इज ए ब्लॉक क्रेडिट अंडर सेक्शन 17(5)(a)(b) में, करेक्ट। तो इट हैज टू बी सोन अंडर द परमानेंट रिवर्सल, द क्रेडिट विच यू आर गोइंग टू टेक इन फ्यूचर, देन ओनली यू रिपोर्ट इन टेम्पररी रिवर्सल, अदरवाइज इट हैज टू बी रिपोर्टेड इन टू परमानेंट रिवर्सल, क्लियर। अभी 500 रुपये का आपको टेम्पररी रिवर्सल मिल गया, ठीक है, आपका बात सही था, क्रेडिट का नहीं है, गुड्स का नहीं है, ये गुड्स रिसीव करने का था, अपने माल आया नहीं, आपने क्रेडिट लिया नहीं। अब नेक्स्ट मंथ में वो माल भी आ गया, इनवॉइस भी आ गया, ये 500 जो आपने रिवर्स किया टेम्पररी रिवर्सल में, ये चला गया इलेक्ट्रॉनिक रिक्रेडिट रिक्लेम लेजर में, वहां पे पड़ा हुआ है। अभी ये 500 रुपया नेक्स्ट मंथ में क्रेडिट लेना है, कैसे लेंगे? नो, फर्स्ट 4A(5) में उसको बढ़ा दीजिए, फिर छेड़छाड़, अभी छेड़छाड़ करना है, अभी छेड़छाड़ करना है, और छेड़छाड़ करते के साथ में माफी भी मांगना है, माफी जो मांगना है वो नीचे में इंपोर्ट रिपोर्ट कर देना है, वही गलती हो गया। अगर आप नीचे में रिपोर्ट नहीं करेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक रिक्रेडिट रिक्लेम लेजर में वो डेबिट होकर जीरो नहीं होगा, नंबर वन, और संग संग DRC 01C का एक लव लेटर नहीं आएगा। इज इट क्लियर टू यू? जैसे आप 4A(5) में अगर वहां 5000 का अमाउंट है, 5001 जैसे करके आप रिटर्न लगा देंगे, रिटर्न लगाते के साथ में अगर आपने ये कंप्लायंस नहीं किया तो DRC 01C का एक नोटिस आ जाएगा, कंप्लायंस करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट, ये बता दिया, नेक्स्ट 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 कवर करें इसको, बताऊं इसके बारे में, नोटरी ड्यूटी के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप मेरे को याद किया। माय डियर फ्रेंड्स, डू यू नो अबाउट इन्वर्टर ड्यूटी स्ट्रक्चर, क्या होता है? आप लोग से बढ़िया तो हिंदुस्तान में और कोई जान भी नहीं सकता आईडीएस किसको बोलते हैं। इसलिए दैट्स व्हाई, आपसे बढ़िया तो कोई जान भी नहीं सकता कि इन्वर्टर ड्यूटी किसको बोलते हैं। चलिए मैडम आप बताइए, सीखते हैं क्या होता है इन्वर्टर ड्यूटी। आउटपुट टैक्स इज लेस देन द इनपुट टैक्स, परफेक्ट। मतलब माल बेचते हैं 5 में, खरीदते हैं 18 में, तो 13% जो जमा हो गया आप गवर्नमेंट से वापस मांगना चाहते हैं, मिलता है क्या आपको? हाँ जी, आप लोगों के केस में नहीं मिलता। नेक्स्ट नेक्स्ट, बैक, जस्ट बैक, जस्ट एक वन स्लाइड बैक, राइट, रहने दीजिए इसको। इसका बैकग्राउंड थोड़ा मैं शेयर करता हूँ, इंटरेस्टिंग है, फॉर एकेडमिक नॉलेज इज वेरी इंटरेस्टिंग। आप सेक्शन 54(3) देखेंगे,
The only single section under the GST for refund is that is section 54, important one. Section 54 one is deal with the other than ITC refund, and section 54 bracket 3 deals with the ITC refund. ITC refund में दो ही केस में आपको पैसा मिलता है, पहला जीरो रेट सप्लाई, दूसरा इन्वर्टर ड्यूटी का. जीरो रेट सप्लाई मीन्स वॉट? सप्लाई एज एन एक्सपोर्ट और एसीजेड सप्लाई अंडर सेक्शन 16 ऑफ द आईजीएसटी एक्ट. ये जो जितने सेक्शन आप लोग सुन रहे हैं ना मेरे मुंह से, हम लोग क्या करते हैं ना 25-50 सेक्शन याद करके आते हैं जब हम लोग लेक्चर देने जाते हैं. सारा नहीं याद रहता हम लोगों को, लोगों को लगता है कितना सेक्शन याद है, ऐसा नहीं है, यही 10-20-50 याद है, अलग से कुछ पूछेंगे बता नहीं पाएंगे. 54(3) क्या बोलता है कि जहाँ पे आपका जीरो रेट में छोड़ देता हूँ, आईडीएस क्या बोलता है, जहाँ पे रेट ऑफ इनपुट इज हायर देन द आउटपुट टैक्स, देन यू आर सपोज टू गेट द रिफंड. करेक्ट. इनपुट मीन्स वॉट? अंडर सेक्शन 2 ब्रैकेट 59 इनपुट कवर ओनली द इनपुट नॉट सर्विस. ये कंडीशन बताई गई थी सेक्शन 54 ब्रैकेट 3 में कि आपका इनपुट का रेट अगर कम होगा और आउटपुट का रेट उल्टा, इनपुट का रेट ज्यादा होगा आउटपुट का कम होगा, तो आपको रिफंड मिलेगा. फार्मूला नहीं बताया था सर वहां पे. फार्मूला मस्ट कम इन लाइन विथ 54(3) ओनली. ओवरराइडिंग इफेक्ट जो मैं आपको बताया था कि हमारे जीएसटी में ऐसे ही चलता है, पोर्टल की चलती है, एक्ट की नहीं चलती है. रूल 89 सब रूल 4 स्पेसिफिकली डिनाइज दिस टाइप ऑफ क्रेडिट. वहां क्या बोल दिया, इनपुट और इनपुट सर्विसेज जो रहेगा तो हम सर्विस का आपको क्रेडिट मतलब रिफंड नहीं देंगे, क्रेडिट देंगे रिफंड नहीं देंगे. वीकेसी फूड स्टेट ने इस मैटर को फाइट किया, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया कि नहीं भाई ठीक है नहीं मिलेगा. डॉक्टर नागराजन, ये नागराजन सर एडवोकेट ने वहां पे आर्ग्यू किया कि ठीक है सर आप मेरे को सर्विस का रिफंड मत दीजिए, कोई बात नहीं है, लेकिन मेरा जो आउटपुट टैक्स है, मेरा सर्विस का इनपुट एलिजिबल है ना कंजम्पशन करने के लिए, उसमें तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो लेट अस अलाउ माय इनपुट ऑन सर्विस फर्स्ट सेटअप विथ माय आउटपुट टैक्स. सुप्रीम कोर्ट बोला यस इट्स लॉजिकल, हाँ कर दिया. तो अगर उनकी बात को मान करके बोर्ड ने अगर दे दिया होता ना तो सबको पैसा मिल जाता. उन्होंने क्या किया, ट्रिक खेल दिया. ओके, सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन है, वी विल अलाउ. फार्मूला उन्होंने क्या चेंज किया, पहले फार्मूला क्या था ध्यान से सुनिए. पहला फार्मूला है टर्नओवर ऑफ द आईडीएस डिवाइडेड बाय टोटल टर्नओवर मल्टीप्लाइड बाय नेट आईसी आईटीसी. नेट आईटीसी मींस आईटीसी ऑन इनपुट ओनली माइनस टैक्स पेबल ऑन इन्वर्टेड ड्यूटी. नेक्स्ट स्लाइड करना. क्या हुआ इसका मतलब, ये देखिए पुराना फार्मूला ये था, बस यहीं पे रिटर्न रेट पे ओल्ड फार्मूला ये था. तो आपको 4.67 रुपया का रिफंड आ रहा है इस कैलकुलेशन में. बोर्ड ने जब तिकड़म लगाया, उन्होंने क्या किया, बोला कि ओके लास्ट तक फॉर्मूला वैसे ही जाएगा जैसे था, एक ब्रैकेट पुट करो टैक्स पेबल ऑन इन्वर्टेड ड्यूटी मल्टीप्लाइड बाई नेट आईटीसी डिवाइडेड बाई नेट आईटीसी प्लस सर्विस और इनपुट का दोनों को जोड़ के प्रोपोर्शनेट ही दे दो उसको. तो एक फ्रैक्शन ऑफ अमाउंट टैक्स पेयर को मिलने लग गया. ये 4.67 रुपये से मेरे एग्जाम्पल में 9.17 रुपये पे आ गया, तो आप लोगों को मिलना चाहिए था. निखिल बोर्ड को, सर तो मैं आपको बताया ना, ये तो चावला साहब तो बोर्ड से आए हुए हैं, इनको पता था कि कोल इंडिया ले लेगा, अच्छा खासा पैसा ले लेगा. नेक्स्ट स्लाइड कीजिए. नेक्स्ट स्लाइड 9/22 से उन्होंने स्पेसिफिकली बार कर दिया कोल वाले को नहीं देगा. समझ में आया, ये प्रॉब्लम हो रखी है. नाउ द ओनली इशू लाइंग विद दिस आईडीएस रिफंड इज आइदर यू कैन यूटिलाइज बाई योर बिजनेस डाइवर्सिफिकेशन और रिप्रेजेंट बिफोर द मिनिस्ट्रीज. भाई ये कितना विस्तार, 14,000 करोड़ कितना करोड़ फंसा है, 13,000 करोड़ रुपया क्रिस्टलाइज नहीं हो पाएंगे आपके, और ये बढ़ते चला जाएगा. दिस इज द बर्निंग इशू 2000 एवरी ईयर. कोई क्वेरी जीएसटी से रिलेटेड?
आप इधर ही रहने दीजिए. When you are yourself admitting revenue both is for the government, तो इधर ही रहने दीजिए. आप ही बियर कर लीजिए, आप तो अच्छी प्रॉफिट भी कर रहे हैं. ये देखिए, सो फार आई अंडरस्टैंड, ये मिनिस्ट्री के बीच का आपस का अंडरस्टैंडिंग होना पड़ेगा, तब जाके ये पैसा निकलेगा. अदरवाइज इट इज वेरी डिफिकल्ट. क्यों, वेन यू सी भाई, उनके नॉलेज में था तब ना कोल को स्पेसिफिकली बार किए हैं, नहीं तो इस फार्मूला से आप लोगों का आई थिंक अच्छा खासा डायल्यूट हो सकता था पैसा, एटलीस्ट एक्यूमुलेट तो नहीं होता बाद में. पुराने जब मैं लास्ट टाइम जब आया था, ऑन दैट टाइम 8400 क्रोर्स ब्लॉक अंडर द इन्वर्टर ड्यूटी, टुडे इट इज क्रॉसिंग 13000 क्रोर्स. तो दो साल में आप 5000 करोड़ का पेगा तो ब्लॉक हो चुका. इंटेंशनली दे हैव ब्रॉट दिस नोटिफिकेशन. एनी अदर क्वेरी? देखिए, जीरो होने तो सीन ही नहीं है, क्यों 5% का रेवेन्यू आपसे बहुत लंबा कलेक्शन आता है गवर्नमेंट का, और 12% ये लोग पावर प्लांट के चलते नहीं करेंगे. मोस्ट प्रोबेबली 5% रहने का चांस है. यस यस यस. और जो एक जो कंप्रेशन से शेष है, ये 2026 में खत्म हुआ उसका पीरियड. हाँ, आपको क्या लगता है कि ये 26 के बाद ये कंटिन्यू करेगा शेष जो एनवायरनमेंट के लिए? सर, बाय प्रोफेशन आई एम चार्टर्ड अकाउंटेंट. नहीं, हम लोग आई एम नॉट एस्ट्रोलॉजर. एस्ट्रोलॉजर नहीं है, बट आपको क्या इकोनॉमिक्स? सर, जब कंपनसेशन शेष आया था ना, क्या लगता है? जब कंपनसेशन शेष आया था ना मेहता साहब, उस समय बात था कि 3 साल में कंपनसेशन बंद कर देंगे, फिर 5 साल हुआ, फिर अब 2026 तक लेके चले गए. सेक्शन 9(2) में पेट्रोलियम प्रोडक्ट को इन लोगों को जीएसटी में लाने की बात है, 7 साल तक नहीं आया. इस बार भी कौन सी मीटिंग में कोई डिस्कशन नहीं होगा 9(2) पे. आप तो एडवाइस तो देख सकते हैं कोल इंडिया को कि हम किस अप्रोप्रिएट फॉर्म में जाए कि हमको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस. कि सर, या तो वो एडवाइस कर दें, ये पैसा मेरा क्रिस्टलाइज तो होना नहीं है, तो राइट ऑफ करवा दें. राइट ऑफ करने के बदले में क्या देंगे ये बता दें, फिर तो मंडावाली करनी पड़ेगी. हाँ, तो मंडावाली करना पड़ेगा, और आगे के लिए भी आप लोगों को सोचना पड़ेगा. दिस इज द प्रॉब्लम ना. पर लिस्टेड कंपनी है, जिस क्वार्टर में 13000 करोड़ चार्ज करेंगे, उस क्वार्टर में तो कम से कम लॉस हो जाएगा आज के जो हालत है. सर, आपसे बढ़िया और कौन बताएगा कैसे इसको राइट ऑफ करना है? सर, आप इसका एक्सपर्ट है, हम लोग तो जेकोब बोल. सर, हम लोग जीएसटी थोड़ा बहुत जानते हैं. जीएसटी में ये मैं पिछले बार भी बता के गया था कि इस फॉर्मूला से आएगा, लेकिन शायद आपको पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा, आई एम डाउट, क्योंकि इतना बड़ा फिगर है और इट इज हाईलाइटेड फिगर. यस सर. जब मेरे को मालूम है तो बाजार में सबको मालूम है, और जैसे ही वो फार्मूला चेंज हुआ, मेरे को लगता है फार्मूला चेंज करने से पहले ही लोगों ने रिस्ट्रिक्शन लगाया है. एक्चुअली 2022 में जो जून महीना में जो जुलाई 2022 में आया, साथ साथ ही आया बस सर, वो जो मीटिंग हुआ उसमें स्पेसिफिकली मेंशन किया नो रिफंड विल बी. यस यस टू कोल सेक्टर. यस यस यस. क्योंकि कोल सेक्टर ने उसमें चेयरमैन साहब ने सारे मिनिस्ट्री को लेटर लिखा, फाइनेंस मिनिस्ट्री में भी लेटर गया था, मिनिस्ट्री ऑफ कोल में भी, जीएसटी काउंसिल को भी हम लोग लिखा था. तो उनको लगा कि प्रेशर से अच्छा है कि लाइन जोड़ दिया जाए. हमको लग रहा ना सर, वो लेटर से उन लोगों को पता चल गया, हो सकता है. बट अब देखते हैं उन्हें लाइटर नोट सर, आगे क्या बिजनेस होता है हमारा. यस सर, यस सर. ये फ्यूचर मेरे को देखिए, आई एम नॉट एस्ट्रोलॉजर, आई हैव जस्ट क्लेम राइट नाउ, बट आई डोंट सी एनी रे ऑफ होप इन क्रिस्टलाइजेशन ऑफ 13000 crores और 14000 crores ऑन अकाउंट ऑफ आइडियाज. Until unless you are not changing your business module, you are not adding some business other sectors in this coal India to crystallize this 14,000 crores. You can utilize this ITC, but you can't take refund. There is no bar for utilization. The only possibility is to get some more business, one more feather in your cap. Okay. किसी को पूछना है? सर, सब समझ गए. GST से related, if you have any query, kindly ask. I will try my level best to give the answers. Otherwise, next slide. Thank you for your patience listening, and it's my pleasure that you have given me the opportunity. Thank you, sir. Thank you.
ignorance of law is no excuse. Thank you so much, sir, for enhancing our knowledge with your expert opinion. May I request Ashutosh Kumar, sir, Chief Manager Finance, to present a memento as a token of our appreciation to our guest speaker for the day, Sri Vikas Kumar Banka, sir. Thank you, sir. May I now request Sri Sanjay Kumar, sir, Chief Manager Finance, to present the memento for our in-house speaker, Sri Sunil Kumar Mehta, sir, ED Financier. Thank you, sir. May I invite Sanjay Kumar, sir, to deliver the vote of thanks. सभी को मेरा नमस्कार. कि जितना मोटिवेशन हम लोग को आज मिला है, लगता है कि अभी 6 महीना काफ़ी होगा. मैं जितने भी पार्टिसिपेंट्स यहाँ जो ऑनलाइन से जुड़े हैं और जो यहाँ पर फिजिकली प्रेजेंट हैं, सबको थैंक्स कहता हूँ कि उनके एक्टिव पार्टिसिपेशन के बिना ये प्रोग्राम जो है सो सफल नहीं हो पाता. इसके अलावा मैं हमारे सीबीओ साहब को कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने हमारे फाइनेंस डिसिप्लिन को इतने अच्छे से समझा और इतना हमारे फाइनेंस डिसिप्लिन को मोटिवेट किया और उनको हिम्मत बढ़ाया. इसके लिए मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने अपना बहुमूल्य समय निकाल के हम लोगों का जो है सो मनोबल बढ़ाया. मैं बंका साहब का भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ. मैं पहले भी इनका स्पीच सुना हूँ और इनका स्पीच सुनने के बाद में, क्योंकि जीएसटी जो है सो एक्चुअली क्या होता है कि ऑफिस में जो हम लोग काम करते हैं तो डायरेक्टली तो हम लोग उतना ज़्यादा उससे जुड़े नहीं रहते हैं, जब काम पड़ता है तभी करते हैं, लेकिन स्पीच सुनने के बाद में लगता है कि जीएसटी को और ज़्यादा पढ़ना चाहिए और सभी को जो है सो इसके बारे में, क्योंकि फ्यूचर जो है सो बिना जीएसटी जाने हुए जो है सो मजबूत नहीं होगा. जिसको भी करियर का प्रोस्पेक्ट है उनको जीएसटी के बारे में ज़्यादा जानना होगा, क्योंकि ये चैलेंजिंग एक्ट है और इम्प्लीमेंटेशन भी उस तरह से जो है सो चैलेंजिंग है, तो इसको जानना सभी को ज़रूरी होगा. और हम लोगों को आशा है कि बंका साहब इसी तरह हम लोग का आगे भी सहयोग देते रहेंगे और हम लोगों का मार्गदर्शन करते रहेंगे. और हमारे बीच में हमारे गुरु मेहता साहब का भी बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने बहुत ही एक्टिव रोल अदा करके इस प्रोग्राम को सफल बनाया. उनके बिना तो ये सब हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं. जैसे ही वो हमको बोले कि नेक्स्ट प्रोग्राम तुमको करना है, तो मेरा तो रोवा रोवा सिहर गया कि कैसे होगा. तो मेहता साहब जहाँ भी रहते हैं तो हम लोग का जो है सो हिम्मत बहुत ही हाई रहता है कि मेहता साहब हैं तो जैसे मोदी है तो मुमकिन है, उस तरह हम लोग सोचते हैं कि मेहता साहब है तो मुमकिन है. हम लोग ऑफिस के बारे में तो यही सोचते हैं. यह कहकर मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ. इसके साथ में हमारे जो सपोर्टिंग स्टाफ्स जो हमारे इस कार्यक्रम को सफल बनाए, हमारे नाश्ते के लिए जो है सो वो लोग भी खड़े हैं, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद. और जो भी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इस कार्यक्रम को सफल बनाने में सहयोग दिए हैं, सभी का धन्यवाद. नमस्कार. Thank you, sir.
Thank you everyone for joining this session. We come to an end of the program. All those who are physically present are requested to please take some snacks and tea. Thank you everyone for joining us through the webcast. Thank you.